See, again, I'm back with the another power pack session. You know, the last time I conducted one webinar and the platform provided by Dr. Piyush Jain. So thank you very much that he has given me an opportunity to come out and, you know, to have an interactive session with you all guys. So the last time when we saw, the topic which I took was in a mastering the heart sound as one, right? But apology to all the viewers, you know, definitely on that particular day, you know, my phone got off and I couldn't continue further. But I got so much love, so much, you know, the feedback, positive feedback, I would say. And they have insisted me, sir, please come and, you know, take the mastering of the heart sound as one again, the remaining part, of course. And please, you know, fulfill our expectations. So, you know, we had a talk with Piyush Jain, sir, and then again, we are back with the same platform, YouTube Live. And thank you very much. So not wasting much of my time. Before I go with the remaining portion of the mastering of the S1, let's, you know, recap the things, you know, we saw the last session, we saw in the last session. So mastering of the S1, we started the mastering of the S1 with the normal, you know, the concept. Students ko kya pata hai, what they know about S1. I'll be in Hindi and English, moreover Hindi, okay, English bhi hunga, but moreover Hindi. So student ko S1 ke baare mein kya pata hai, wo sab maine thoda bataya tha, aapko to bola tha ke sir, closure of the AV valve is producing S1, that's okay, but fir maine bola tha, story is not ending over here, story is more than that, and then I have explained the leaflet of the mitral valve that is on the left side of the heart, see. You all know me, those who are, you know, habituated to listening to me when I talk about the systole, diastole, valve. I more talk about the left side of the heart rather than the right because it goes to the system. Okay, so the majorly we focused on the left side. So whenever I'll talk about, consider, you have to consider left side. Okay, if it is right side, specifically right now I'm talking about the right side. So heart is having a counterpart part right also. So you need to, you know, the things that I speak over here. Yes, so maine bola tha ke valve in the left, you know, side of the heart, okay, they are long and thin, okay, they have a chance to revert back into the atrium due to the pressure generated into the ventricles, of course, left. So, and the thickness of the left ventricle is quite far than the right one, so the pressure generated is quite far more. So theory is not this much, and the valve is getting revert back, but it does not get open. Nature does not want that, right? So humne kya dekha tha? Components dekhe the humne. Components of the AV valve, that is mitral valve, left side ka. Theek hai, to components mein maine kya bataya tha aapko ki it has an chordate tendon and papillary muscle. So when the left ventricle contracts, the papillary muscle is also contract, and the papillary muscle also contract, it, the chordate tendon gets taut. The moment the chordate tendon gets taut, the revert back, you know, the valve which is getting revert, jo valve revert ja raha hai, usko wo khinch ke wapas niche le aega, kyunki papillary muscle contract kiya, chordate tendon ne taut hue, aur valve jo upar gaya tha wo niche laya, theek hai, lekin pressure to niche badh raha hai, 30 se, matlab end diastolic volume ka jo pressure tha around initially 20 to 30 ke aaspaas, okay, so 20 to 30 ke aaspaas jo hota hai, when it pumps, 35, 40, 50, 60, so valve goes up, down, valve goes up, down, because pressure bad raha hai. At the end, you know, it creates so much pressure that valve forcefully now, it goes up and down, and then it creates the vibration in the whole setup, until and unless the aortic valve doesn't get open. So that whole concept was happening in the isovolumetric contraction of the left heart. Okay, the word should not forget. Isovolumetric contraction mein ye sari cheeze ho rahi hai, theek hai. So us time vibration hua, to leaflet ka vibration hua, first vibration in the whole apparatus, in the chordate tendon, in the papillary muscle, second the vibration in the blood column, third
and the vibration as in a whole chamber of the left ventricle. So all together, the whole apparatus is vibrating, and that vibration through the soft tissue, it is coming to the chest wall, and through the diaphragm, the beautiful stethoscope we need to put in our earlobe, and then through the diaphragm, we need to hear that. So that is the genesis of the S1. So one should remember genesis. Genesis was a generation, how it has been generated, how it has been produced, how it has been evolved. है ना. सो बुक में तो सिर्फ लिखा है कि AV1 क्लोज हो गया एंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो गया, बट स्टोरी इज नॉट दैट मच. सो वो मैंने बताया था. फिर उसके बाद मैंने आपको लेके गया था कहाँ पे, कि अगर ब्लड थोड़ा आगे, मतलब एवी वाल्व खुल गया, सॉरी एवी वाल्व तो अब बंद हो गया एंड सेमिनल वाल्व खुल गया, ठीक है, aortic valve और इस तरफ पल्मोनरी वाल्व राइट साइड पे, ठीक है. तो अगर aortic valve खुल जाता है, क्यों खुलेगा, क्योंकि aorta का प्रेशर जो है उससे अगर वेंट्रिकल का प्रेशर सिस्टम में बढ़ गया, ठीक है, सो द ड्यू टू द प्रेशर ग्रेडियंट द वाल्व विल गेट ओपन, बिकॉज लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर ज्यादा है और aorta में कम है. सेम काउंटर पार्ट की बात करें तो राइट वेंट्रिकल में प्रेशर ज्यादा है एंड पल्मोनरी ट्रंक में कम है. सो साइमल्टेनियसली ऑल टूगेदर इट विल वर्क, जनरेट द प्रेशर मोर देन द aorta एंड पल्मोनरी आर्टरी रिस्पेक्टिवली राइट लेफ्ट एंड राइट. Okay, aorta and pulmonary respectively left and right. So because of that, what is happening, valve will get open, but that valve should get open silently. Yeah, you remember my clapping wala, you know, when you apart, it don't produce sound, but when you clap, it produce sound. So when it close, it produce sound. When you go apart, it does not produce sound. So when it does get open, it should not open, it should not create a sound. That is natural thing. Okay, but if it creates the sound, then it is called as a click. So we saw about the click also. Okay, then furthermore, jab blood pura bahar chala gaya, jab blood pura left ventricle se bahar chala gaya, andar thoda reh gaya blood because of the endocardium needs oxygen supply. So thoda bahut reh jata hai, 70 ml jitna bahar nikal jata hai and 50 to 60 ml andar reh jata hai. तो जैसे वो बाहर निकल गया, मतलब इजेक्टेड आउट, इजेक्शन, कार्डियक आउटपुट, है ना, सब कुछ हो चुका, स्ट्रोक वॉल्यूम सब बाहर चला गया. अब क्या होता है, प्रेशर इन द aorta इज मोर एंड द प्रेशर इन द वेंट्रिकल इज लेस. तो वाल्व विल गेट नाउ शट बिकॉज ऑफ द बैक प्रेशर, ठीक है, क्योंकि बैक फ्लो होने के चांसेस. तो वाल्व जब वो सेमिनल वाल्व क्लोज होंगे, aortic valve और pulmonary valve, जब वो क्लोज होंगे तो वापस साउंड प्रोड्यूस होगा, दैट इज S2. So the closure of the valve as to opening of the valve, कुछ नहीं. अगर produce होता है seminal valve में तो वो click है, ठीक है. तो ये मैंने आपको बताया था. ये भी हो जाने के बाद मैंने क्या बताया था कि blood would love to go back into the left ventricle backflow. तो backflow में क्या होता है, वो backflow जब होता है तो leaflet, aortic leaflet को वो pressurize करता है कि बंद होने के लिए. वो मैंने diagram draw किया था, याद है, the blood column साइड पे, कॉलम ऑफ द ब्लड वेसल्स एंड देन लीफलेट ऑफ द वाल्व. तो साइड पे आके लीफलेट को क्लोज करने की ट्राई करता है, यहाँ से साइड से आएगा, यहाँ से साइड आएगा, लीफलेट के ऊपर ब्लड आएगा एंड अलाउिंग द लीफलेट टू शट. ऐसे खुला था, अलाउिंग द लीफलेट टू शट, यहाँ पे प्रेशर करेगा, यहाँ पे प्रेशर करेगा. सो शट तो हो गया, ठीक है. तो शट हो गया तो अब क्या है, ये जब वेंट्रिकुलर सिस्टल चल रहा था तब एट्रियम का क्या चल रहा था, लेफ्ट साइड अगेन. एट्रियम का क्या चल रहा था, फिलिंग चल रहा था ऑल द वे फ्रॉम द लंग्स, ठीक है. सो नाउ द वेंट्रिकल प्रेशर इज वेरी लो कंपेयर टू एट्रिया, सो एट्रिया विल कंट्रैक्ट नाउ, ठीक है, एट्रियल सिस्टोल विल कम, है ना. तो जब एट्रियल सिस्टोल विल कम, नाउ एवी वाल्व विल गेट ओपन, एवी वाल्व शुड नॉट प्रोड्यूस अ साउंड, ओपनिंग शुड नॉट प्रोड्यूस अ साउंड. इफ इट इज प्रोड्यूस अ साउंड, देन इट इज कॉल्ड एज अ स्नैप. सेमिनल वाल्व इफ इट इज ओपन एंड प्रोड्यूस अ साउंड, दैट इज पैथोलॉजिकल, दैट इज कॉल्ड एज अ क्लिक. इफ एवी वाल्व लेफ्ट एंड राइट, दैट इज मिट्रल लेफ्ट एंड देन tricuspid right, if they produce the sound during the opening or during the atrial systole when the valve get open and produce sound, that is pathological. Usually to nahi hona chahiye na, so that is pathological. So if they produce a sound, agar wo sound produce karta hai opening ke time pe, to usko bolte hain snaps. To maine uske bare mein bataya tha, snaps which should not happen in that way. To ye maine aapko pura genesis bataya tha, this is how it occurs, theek hai. अब मैंने बताया था कि अब S1 जो साउंड है ना, वो S1 साउंड के दो कंपोनेंट है, क्योंकि mitral valve का और tricuspid valve का दोनों का जो है वो चल रहा है, ठीक है. तो ये दोनों कंपोनेंट, तो mitral valve कंपोनेंट कॉल्ड एज एन M1, tricuspid valve कंपोनेंट कॉल्ड एज एन T1, ये मैंने बता दिया था. फिर उसके बाद मैंने क्या बोला था, S1 इज इक्वल टू M1 प्लस T1, बट देयर इज एन अ बिग स्प्लिट. क्यों स्प्लिट, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल 120 mmHg प्रेशर बहुत जल्दी से जनरेट करता है बिकॉज ऑफ द थिकनेस. सारे फैक्टर मैंने लिखाए थे, अभी मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, जस्ट आपको ये फ्लो में लाने के लिए मैं ये सारी चीजें अभी बता रहा हूँ फटाफट.
तो मैंने बताया था कि M1 इज ग्रेटर देन T1, मतलब M1 की जो पिच एंड इंटेंसिटी जो है वो हायर है क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल से वो क्लोज हो रहा है, यहाँ पे राइट वेंट्रिकल से जो क्लोज हो रहा है उसकी पिच एंड इंटेंसिटी ज्यादा नहीं होगी, सो M1 इज ग्रेटर देन T1, तो क्या हो जाता है 120 mmHg लेफ्ट वेंट्रिकल में जल्दी से जनरेट हो जाता है, तो M1 क्लोज अ बिट अर्ली देन T1, राइट, वन शुड नो दैट. ओके, those who missed my first part, please subscribe the Piyush Jain YouTube channel, and there you will find my lecture. So first you listen that lecture and then connect to my this lecture. You will be in a position to understand my this lecture. So please subscribe Piyush Jain lecture, like and comment if you like the lecture. Yes. So back to the topic. क्या हो जाता है वहां पे कि लेफ्ट वेंट्रिकल को मतलब सारे फैक्टर बता दिए थे कि वो क्यों जनरेट प्रेशर ज्यादा करता है, वो जल्दी शट हो जाता है. तो M1 इज कमिंग क्वाइट अर्ली देन T1, मतलब स्प्लिटिंग, दिस स्प्लिटिंग इज फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग नॉट पैथोलॉजिकल, नेचुरली होता है, हम सब में होता है, मेरे में भी है, आप में भी है, सब में होता है, बट इन एडल्ट लाइफ हुड, इन 50% ऑफ केसेस इन एडल्ट लाइफ हुड, लेटर ऑन इट सबसाइड. ओके, रेयरली इट इज बीन सीन, इट इज लाइक फ्यूज्ड लेटर ऑन. ओके, इट इज नॉट स्प्लिट. We are young, we have good, you know, the physique and good venous return and everything is coming back and the ventricle health is quite good. So it forcefully generates the 120. So splitting is obvious in young adults. But in later age, deconditioning, itni physical health nahi rehti, left ventricle dilated, slowly contracted, you know, bradycardia, and the musculature is not that much healthy. So splitting will not be there in later stage, but initially in the adolescent lifestyle, splitting will be there. I would say around 40 years tak rehta hai, 45 after that not. So next, आगे मैंने आपको समझाया था कि ये physiological splitting. तो मैंने M1 component, T1 component separate करके बता दिया था. और M1 is higher and louder than the T1. अब मैंने बताया ये genesis हो चुका. Now first part is over. Second part मैंने characteristics बताई थी. तो कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने बताई थी, उससे कैरेक्टरिस्टिक का एक पार्ट तो मैंने बता ही दिया अभी कि क्या होता है. कैरेक्टरिस्टिक्स को हमने S1 और S2 के साथ कंपेयर किया था, तो S2 के जो aortic wall, जो पल्मोनरी वाल है ना, उसकी मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स बताई थी. ठीक है, अगेन वो थिक रहते हैं, स्मॉल रहते हैं, उसके पास ज्यादा थिकनेस है, ज्यादा फ्लेक्सीबिलिटी है, जबकि वो वाल के पास फ्लेक्सीबिलिटी जो है, स्ट्रेचेबिलिटी, इलास्टिसिटी जो है वो कम है कम्पेयर टू द aortic wall एंड पल्मोनरी वाल. तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि S2 साउंड जो प्रोड्यूस होता है, ठीक है, वो बहुत फोर्सफुली होता है क्योंकि aorta इज इलास्टिक, aortic wall इज इलास्टिक. सो व्हेन द फोर्सफुली 120 अमाउंट ऑफ ब्लड इज गोइंग, द वॉल इज गेटिंग फोर्सफुली, द aorta इज डायलेटेड बिकॉज द ब्लड इज ऑल द वे कमिंग आउट. ओके, एंड देन द मोमेंट द ब्लड गोज आउट, ओके, द aorta अगेन गेट स्ट्रिंग एंड देन ब्लड विल लाइक टू कम बैक एंड द वॉल विल गेट शॉर्ट. ठीक है, तो वाल विल गेट रिवर्ट बैक इन टू द लेफ्ट वेंट्रिकल, बट अगेन इट बाउंस बैक सो हार्डली बिकॉज इट द थिकनेस एंड द इलास्टिसिटी. सो द वाल इज इटसेल्फ इज इलास्टिक एंड द वेरी थिक, एंड द aorta इज ऑल्सो इलास्टिसिटी एंड वेरी थिक, एज यू नो दैट aorta हैज अ स्मूथ मसल इनसाइड, सो वास कंस्ट्रिक्शन डायलेटेशन, सो मोर वाइब्रेशन अकर्स एंड कंपेयर टू S1, एंड हेंस द S2 इज हैविंग द मोर फ्रीक्वेंसी देन S1. तो मैंने ये बताया था आपको कि S2 तो उसकी फ्रीक्वेंसी मैंने बता दी थी कि अराउंड 50 टू 60 हर्ट्ज होती है, जबकि S1 की होती है 25 टू 30 हर्ट्ज. फिर मैंने ड्यूरेशन बताया था कि लेफ्ट वेंट्रिकल का जो है, ठीक है, चैम्बर्स बड़ा है, लार्जर है, लाइक अ लार्जर ड्रम. तो इफ यू हिट द लार्जर ड्रम द साउंड विल बी फॉर लॉन्गर टाइम, इफ यू हर्ड द हिट द स्मॉल ड्रम लाइक अ एट्रिया एंड द aortic wall, ओके, द साउंड विल बी फॉर द शॉर्टर टाइम. सो लार्जर ड्रम एंड स्मॉलर ड्रम इफ यू हिट बोथ एट द सेम टाइम, the larger drum will produce the sound for the long time and the smaller drum will produce the short sound for the short time. So the duration, okay, so S2 duration is less, frequency is high but S2 duration is less, ye maine aapko bataya tha, hai na, to wo hai 0.10 or 0.11 second. And then jo S1 hai, ठीक है, जो बड़ा सा चैम्बर है, हिट किया, साउंड प्रोड्यूस हुआ, लॉन्ग साउंड जो प्रोड्यूस हुआ उसका सेकंड है 0.15 सेकंड. तो मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स बता दिए थे. कैरेक्टरिस्टिक्स के बाद मैंने आपको क्या बताया था कि पूरा ऑस्कल्टेटरी एरिया, तो यहाँ पे पूरा सा बड़ा सा चेस्ट का डायग्राम ड्रॉ करके मैंने अपेक्स बीट समझाया था, व्हाट इज प्रीकॉर्डियम वो समझाया था, अपेक्स बीट पे मतलब हार्ट साउंड कहाँ पे आपको सुनाई देते हैं वो मैंने समझाया था, द एरिया ऑफ द
left ventricle nearer to the chest wall through which, through soft tissue through which it comes and heard over the thorax. ठीक है, तो वो क्या था अपना अपेक्स बिट. सो स्टर्नम, स्टर्नम से फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड एंड देन मिड क्लेविकुलर लाइन पे आपकी अपेक्स बिट थी जहां पे आपका S1 सुनाई देगा. लेकिन मैंने बोला था कि S1 has an split, ठीक है, M1 and T1. तो T1 जो है ना वो तो लो है, लो पीच, क्योंकि राइट वेंट्रिकल फोर्सफुली कंट्रैक्ट नहीं कर रहा है. तो उसका जो पीच एंड फ्रीक्वेंसी जो है ना वो स्लो है, इंटेंसिटी भी स्लो है. एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट इज हैपनिंग, वो M1 के अपेक्स बिट मतलब राइट साइड ऑफ द हार्ट का अपेक्स बिट मतलब बीच में है, तो सेप्टम है, तो उसको क्रॉस ओवर करके अपेक्स बिट पे नहीं आएगा T1. तो उसके लिए ट्राइकस्पिड एरिया था. तो उसके लिए क्या था, मैंने आपको बताया था द हार्ट एनाटोमिकल पोजीशन पे ऐसे होता है, नहीं ऐसे नहीं होता है, रोटेट होता है. तो द राइट एट्रियम इज एंटीरियरली जस्ट बिहाइंड द स्टर्नम और द ब्रेस्ट बोन, है ना. आइदर इट रोटेट द लेफ्ट वेंट्रिकल गो पोस्टीरियर राइट एंड यस एंड द राइट वेंट्रिकल कम्स अ बिट एंटीरियर जस्ट बिहाइंड द स्टर्नल बोन. Okay, and because of that, what is happening? Just because the lower border of the left side of the sternum in the fourth intercostal space, because थोड़ा ऊपर आएगा, apex bit थोड़ा नीचे है, ठीक है, अपना ये यहाँ पे थोड़ा ऊपर आएगा right side का, क्योंकि वो part ज़्यादा नज़दीक है sternum से, थोड़ा ऊपर. So the fourth intercostal space में मैंने tricuspid area बताया था. तो अब क्या बताया था मैंने कि स्प्लिटिंग कहाँ सुनाई देगी, इफ द पेशेंट कम्स इन द डिपार्टमेंट स्प्लिटिंग कहाँ सुनाई देगी, फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल, ठीक है, माइट्रल एरिया में नहीं सुनाई देगी, बिकॉज माइट्रल एरिया लाउड इतना ज्यादा है, सेकंड साउंड नहीं सुनाई देगा. ट्राइकस्पिड एरिया में माइट्रल वाल की इंटेंसिटी इतनी ज्यादा है कि वो ट्राइकस्पिड तक भी जा सकता है, नंबर वन. और ट्राइकस्पिड में आपका ट्राइकस्पिड कॉम्पोनेंट तो सुनाई देने वाला है, सो टी वन तो सुनाई देने वाला है ट्राइकस्पिड में, नंबर वन. एम वन भी वहां पे सुनाई देगा क्योंकि एम वन इज लाउडर देन टी वन, तो मैंने वो बताया था. तो आपको स्प्लिटिंग फिजियोलॉजिकल और जो है, ठीक है, तो वो आपको कहाँ सुननी है, ट्राइकस्पिड पे, ये याद रखना, क्योंकि लेटर पार्ट ऑफ द माय लेक्चर है ना वो उसका बहुत बड़ा रोल है, इट इज कमिंग. ओके, सो मैंने ये बता दिया था, ऑस्कल्टेशन इज ओवर. ठीक है, अब मैंने आपको बताया था क्या कि व्हाट आर द फैक्टर्स दैट आर रिस्पॉन्सिबल, व्हाट आर द फैक्टर्स दैट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर लाउड S1 एंड सॉफ्ट S1. ठीक है, तो लाउड S1 सॉफ्ट S1 पूरा चार्ट यहाँ पे मैंने बना के आपको बताया था, है ना. लाउड कब कब होता है, तो जैसे कि लिफलेट सेपरेशन है, अगर ज्यादा सेपरेशन है और वेंट्रिकल कंट्रैक्शन हो रहा है, फोर्सफुली कंट्रैक्ट करेगा और फोर्सफुली वो लिफलेट को क्लोज करेगा लाउड. सो वन इज द लिफलेट. ठीक है, सॉफ्ट कब हो जाएगा कि लिफलेट वाइड ओपन नहीं है, नैरो ओपन है, एंड देन वेंट्रिकल कंट्रैक्ट एंड देन सॉफ्टली इट विल गेट क्लोज. सो लाउड कब होता है, सॉफ्ट कब होता है, सबसे पहले लिफलेट की पोजिशन, ठीक है. दूसरा मैंने क्या बताया था, हाइपर कॉन्ट्रैक्टिलिटी या हाइपो कॉन्ट्रैक्टिलिटी, हाइपर में लाउड, हाइपो में लो. तीसरा क्या बताया था, पीआर इंटरवल, पीआर इंटरवल मतलब पीआर इंटरवल शॉर्ट, दैट वाज द वन ऑफ द गुड कंसेप्ट, यू नो द पीआर इंटरवल इज शॉर्ट. तो क्या हो जाएगा वहां पे, द मोमेंट पीआर इंटरवल इज शॉर्ट द लाउडर S1 एंड पीआर इंटरवल इज लॉन्ग सो सॉफ्ट S1. मैंने एग्जांपल भी बताया था कि लाउडर शॉर्ट पीआर इंटरवल कब होता है, कब होता है, कब होता है, आई विल टेल यू, वुल्फ पार्किंसंस सिंड्रोम, है ना, वुल्फ, ठीक है, वुल्फ पार्किंसन सिंड्रोम, उसमें एक होता है. और दूसरा कब होता है, लॉन्ग गैनोन लेवाइन सिंड्रोम, है ना. सो वुल्फ पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम एंड लॉन्ग गैनोन लेवाइन सिंड्रोम, इस दोनों में होता है. वो मैंने पूरा उस टाइम में देखा था. दोज लिसनिंग टू मी फर्स्ट टाइम, प्लीज गो टू माई फर्स्ट वीडियो, यू विल कम टू नो. ओके, सो दैट इज द थिंग दैट शॉर्ट पीआर इंटरवल कब होता है, लॉन्ग पीआर इंटरवल कब होता है. ठीक है, सो लॉन्ग पीआर इंटरवल की भी मैंने बात की थी आपको, ऑल अबाउट दैट, सॉफ्ट एंड लाउड कब प्रोड्यूस होता है, वो सारा चीज मैंने बता दिया था. लास्ट में मैंने आपको बताया था वाल्वुलर पैथोलॉजी, माइटल वाल स्टेनोसिस. तो अर्ली पार्ट में लाउड एंड लोअर पार्ट, लेटर पार्ट में क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा. वो कैसे होता है वो भी मैंने आपको बताया. तो ये सारी चीज, लाउड एंड सॉफ्ट कैसे होती है, वो सारी मैंने बता दी आपको. ठीक है, ये बताने के बाद वहां पे मैं आपको एक चीज बताना चाहता था कि यूजुअली क्या होता है, दैट यूजुअली क्या होता है, दैट लाउडर हो गया, बिल्कुल.
बट वहां पे एक और ऐसी कंडीशन है, ठीक है, वहां पे एक और ऐसी कंडीशन है, ठीक है, जहां पे आपको एट द सेम टाइम सेम हार्ट साउंड लाउड भी दिखेगा और सॉफ्ट भी दिखेगा, ठीक है। वो उस दिन मेरा मतलब ड्यू टू यू नो दी टेक्निकल इश्यूज आई कुडंट कंप्लीट, है ना। सो नाउ द थिंग दैट व्हिच आई वांट टू कंटिन्यू विथ दैट इज दी जो इंटेंसिटी है कि लाउड है कब होगी, सॉफ्ट है कब होगी, वो तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन अब लाउड एंड सॉफ्ट ये दोनों सेपरेट है ना, सेपरेट सेपरेट कंडीशन पे। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी है जिसमें सेम S1 कुछ टाइम के लिए लाउड चला जाएगा और कुछ टाइम के लिए स्लो चला जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग कि सर समझ में आया कि लाउड S1 हुआ, समझ में आया दैट इज वुल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम और लॉन्ग गनॉन सिंड्रोम, ठीक है। सॉफ्ट हुआ, समझ में आया एओर्टिक रिगर्जिटेशन, माइटल वॉल रिगर्जिटेशन, है ना। तो ये सारा चीज ये भी समझ में आया सर। ओके, सॉफ्ट के लिए हाइपोमोबिलिटी हो गया, लिफलेट क्लोज हो गया, नजदीक है तो ये सब हो रहा है। सो दिस ऑल थिंग वी अंडरस्टैंड सर। बट अब ऐसी कैसी कंडीशन, बिकॉज ये तो आइसोलेटेड सेपरेट थी, कुछ कंडीशन में लाउड कुछ कंडीशन में सॉफ्ट। अब ये ऐसी कंडीशन है जो मैं आपके साथ डिस्क्राइब करूंगा अभी, मैं जो एक्चुअली मैं अब बताऊंगा बहुत इंटरेस्टिंग है। प्लीज सिट विथ योर नोट एंड पेन, यू हैव टू नोट डाउन सो मेनी थिंग्स, ओके। एंड ये ऐसी सारी कंडीशन है जिसमें S1 जो है एक बीट जो देगा, ठीक है, और जो साउंड प्रोड्यूस करेगा वो शायद वो लाउड होगा, नेक्स्ट कार्डियक साइकिल आएगी जो बीट प्रोड्यूस करेगा वो शायद सॉफ्ट होगा, फिर वापस से कोई नेक्स्ट कार्डियक साइकिल आएगी तो शायद सॉफ्ट ही होगा, लेकिन उसके बाद नेक्स्ट कार्डियक साइकिल जो आएगी और जो वाल्व जब वापस क्लोज होगा तो शायद वापस वो लाउड होगा, ठीक है। सो इन ऑल दिस थिंग्स द सेम S1 इटसेल्फ प्लेइंग अ रोल, यू नो, प्लेइंग और चेंजिंग द कैरेक्टर लाइक अ कैमेलियन, है ना, अलग अलग रंग बदलता है वो अपना, ठीक है। सो उसी तरह यहाँ पे भी हमारा S1 साउंड जो है ना वो अलग अलग तरीके से कैरेक्टरिस्टिक्स बदलता है, कभी लाउड हो जाएगा कभी सॉफ्ट हो जाएगा, कभी लाउड हो जाएगा कभी सॉफ्ट हो जाएगा, कभी सॉफ्ट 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 सॉफ्ट, कभी लाउड कभी सॉफ्ट, वापस से कभी लाउड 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 सॉफ्ट सॉफ्ट सॉफ्ट। हाँ, सो ऐसी चीजें अपने को आज देखनी है यहाँ पे कि ऐसा क्या है, ठीक है। सो उस साउंड को बोलते हैं वेरिएबल साउंड, क्या बोलते हैं, वेरिएबल साउंड। तो जो मैंने इंटेंसिटी में लाउडर S1 एंड सॉफ्ट S1 लिखा था ना, उसमें थर्ड कैटेगरी आप नोट डाउन कर लेना, जिन लोगों ने मेरा फर्स्ट वीडियो देखा हुआ है, आप वहां पे एक छोटी सी जगह बना के फिर उसको पेज अटैच कर देना वहां पे, और वहां पे लिख देना वेरिएबल S1, बिकॉज दिस कम्स अंडर द इंटेंसिटी इटसेल्फ, ओके, दिस कम्स अंडर द इंटेंसिटी इटसेल्फ। तो वो मैं अभी आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा। सो वेरिएबल हार्ट साउंड, ओके, मेक नोट ऑफ दैट, वेरिएबल हार्ट साउंड। सो यस, वेरिएबल हार्ट साउंड, ठीक है, दिस वेरिएबल हार्ट साउंड, ठीक है। अब इसमें कौन कौन सी कंडीशन है वो मैं आपको पहले बताता हूं, ठीक है, और मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले जो कंडीशन जो है, ओके, दैट कंडीशन इज वेंट्रिकुलर प्री मैच्योर बीट, VPB, शायद आप मैनी ऑफ द पीपल मस्ट हैव हर्ड दैट, ओके। बट क्या है वो मैं अभी समझाता हूँ कि हार्ट साउंड में क्या होता है, कंडीशन शायद पता पड़ी होगी लेकिन हार्ट साउंड में क्या होता है ये कंडीशन के बारे में मैं आपको बताता हूँ। सो द फर्स्ट कंडीशन, ओके, अंडर वेरिएबल हार्ट साउंड, द फर्स्ट कंडीशन इज दी VPB, दैट इज वेंट्रिकुलर प्री मैच्योर बीट, ठीक है। अब वेंट्रिकुलर प्री मैच्योर बीट में क्या होता है, अब मैं देखो मैं डायग्राम में आपको बताता हूँ। दिस इज योर वेंट्रिकल, दिस इज द सेप्टम, सो डिवाइड नाउ वेंट्रिकल एंड एट्रियम, ठीक है। अब क्या हो जाता है, सी हियर वी हैव एस ए नोड, हियर वी हैव एस ए नोड, ओके, एंड दिस इज AV node, okay. So SA node and AV node responsible for conduction of an impulse all the way from atria to ventricle, right?
So here is the AV node. This is the SA node. And from the AV node here, this is right side, right bundle branch. This is right side, right bundle branch. And then Purkinje G fiber. Here it is left side, left bundle branch. And then Purkinje G fiber. Okay. So normally, those, you know, knows me well. First I explain the normal and then abnormal. Okay, abnormal samajhne se pehle normal to jaan lo basics. So what happens when SA node pacemaker generates its own impulse? The moment it generates its own impulse, what happens? The SA node give impulse into the atria. It gives impulse into the atria. Now the SA node has generated the impulse and it has given into the atria where atrium contracts, P wave. Okay, atrium contracts. Now when this impulse comes up to the level of AV node, AV node, I told you that, you know, very slow conducting fiber like in a camel and elephants. Aaram se aata hai, usko duniya ki koi padi nahi hai. But it is created by God with a certain intention. क्या इंटेंशन है कि जो एट्रियम की फिलिंग हुई थी, ओके, एट्रियम की फिलिंग हुई थी कंपेयर टू लेफ्ट, मैं लेफ्ट वेंट्रिकल की बात करूंगा अभी, तो जो फिलिंग हुई थी और लंग्स के, लंग्स से यहाँ पे जो सारा ब्लड आया था ऑक्सीजनेटेड, ये सारा ब्लड जो है ना वो यहाँ पे एक बार लेफ्ट वेंट्रिकल में अच्छे से फिल होना चाहिए. ठीक है, अब क्या है कि ड्यूरेशन ऑफ द पी वेव इज वेरी लेस. ड्यूरेशन ऑफ द पी वेव और द ड्यूरेशन ऑफ द एट्रियल कंट्रैक्शन और द ड्यूरेशन बहुत कम है, और बिकॉज वो ज्यादा कम है ना, उससे क्या हो जाता है कि फीलिंग जो है ना वो अच्छे से नहीं हो पाती, अच्छे से फीलिंग नहीं हो पाती. तो अगर अच्छे से फीलिंग नहीं हो पाई तो क्या हो जाएगा, सिस्टम में ब्लड बाहर नहीं जा पाएगा. और सिस्टम में ब्लड बाहर नहीं जा पाएगा तो कुछ लोगों को, मतलब यस्टरडे दे हैव अटेंडेड माय वन मोर सेशन कार्डियक फेलियर का, ओके, दे कैन कोरिलेट विद दैट. व्हाट हैपेंस, द मेटाबॉलिक एक्टिविटी ऑफ द सिस्टम विल नॉट बी फुलफिल्ड, ओके, बिकॉज द कार्डियक आउटपुट इज लेस in a normal person or the diseased person. The metabolic activity will not be able to fulfill and will go for the failure, but nature does not want that, you know. So God has created this AV, you know, node in a such a way that it is a very very very, main slow nahi bol raha hu, theek hai, main bol raha hu very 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 slow conducting fibers. And hence what is happening, the moment the impulse travels into the AV node, it is very slow conducting fiber. So the moment from the AV node to which reach to the bundle branch, by the time this ventricle will fill. So theek hai, wo jo ECG mein wo ek flat line maine dikhai thi na, isoelectric line, jisko bolte hain isoelectric line, after the P wave, theek hai, after the P wave and before Q wave, after P wave and before Q wave, theek hai. This is P wave, isoelectric line, Q wave, R wave, S wave, T wave. I hope it is visible to all. So P wave contract कर रहा है, ये isoelectric line है जहां पे AV node रुक के impulse आगे जाने दे रहा है. तो रुक गया, ये रुक गया ना, तो यहाँ पे filling हो रही है अभी, ठीक है, ventricle में, ताकि वेंट्रिकल अच्छे से कंट्रैक्ट करे लार्जर इंटेंसिटी वाला. कनेक्टेड नाइसली, यस. सो अब क्या हो रहा है कि दिस नॉर्मल है, फिर जैसे यहाँ पे अब राइट बंडल ब्रांच लेफ्ट बंडल ब्रांच में इंपल्स आ गया रुक रुक के जब एवी नोड से, तो फिर रुक के आ गया, अब क्या करेगा, वेंट्रिकल अच्छे से कंट्रैक्ट करेगा एंड ब्लड आउट जाएगा. दिस इज नॉर्मल. तो अभी तक मैं आपको नॉर्मल सिखा रहा था, अब अबनॉर्मल. देयर इज एन There is an abnormal ectopic foci. ये वर्ड लिख लेना बुक में, आपकी नोट पेन. There is an abnormal ectopic foci. And yes, guys, if you are live with me on YouTube, please draw the diagram also. Let's the session be more healthy and interactive. So there is an abnormal ectopic foci in the ventricle. Okay, now pathological I'm talking about. फिजियोलॉजिकल मैंने पूरा बता दिया ना, पैथोलॉजिकल. सो दिस अबनॉर्मल एक्टोपिक फोकाई, व्हाट डज इट डू, ओके, इट हैज एन एबिलिटी, अच्छे से सुनना, इट हैज एन एबिलिटी
to generate own impulse by getting excited by own. I'm coming again. It has an ability to generate an own impulse by exciting by its own. So ऐसे नोड की जो प्रॉपर्टी है ना एक्साइटिंग बाय इट्स ओन, सेम वे ये एक्टोपिक फोकाई की प्रॉपर्टी है, बट ये प्रॉपर्टी ऐसे नोड से सेपरेट कैसे होगी, दैट दिस एक्टोपिक फोकस कैन प्रोड्यूस द इंपल्स ओनली वंस इन अ साइकिल, ठीक है, एंड फिर कभी कभार वो अगर एक्साइट नहीं हुआ तो साइकिल नॉर्मल, फिर अगर वापस से एक्साइट हुआ तो साइकिल में वापस से वंस एक ही बार देगा, और वो कब देगा पता नहीं, एक्साइट कब होगा वो कैसे कैसे होगा पता नहीं, वो अबनॉर्मली हो जाता है वो, है ना, अपने आप. सो दिस एक्टोपिक फोकस क्या करता है, अबनॉर्मली इट हैज एन एबिलिटी टू जनरेट ओन इम्पल्स बाय सेल्फ एक्साइटमेंट, सेल्फ एक्साइटमेंट, खुद से वो एक्साइटेड होके वो इम्पल्स प्रोड्यूस कर सकता है. और अब क्या हो जाता है, सुनो उसकी प्रॉपर्टी हमने देख ली क्या है, ठीक है, कोई डाउट्स हो तो चैट बॉक्स में नीचे आप कर सकते हो, है ना. सो अब क्या हो रहा है कि ऐसे नोड ने इम्पल्स जनरेट किया, इम्पल्स आए एवी नोड के पास आए, अब एवी नोड रुक गया, एवी नोड रुक गया और रुक रुक के इम्पल्स पास कर रहा है, फिर यहाँ पे नीचे आया, नीचे आके फिर परकिंजी फाइबर में राइट बंडल ब्रांच लेफ्ट बंडल ब्रांच में दिया, नीचे आके फिर वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट किया, ये नॉर्मल रूटीन हम सब में चल रहा है. केस नंबर वन के ऐसे नोड ने इम्पल्स जनरेट किया, एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट हुआ, पी वेव जनरेट हुआ, अब जैसे एवी नोड के पास आया, आइसोइलेक्ट्रिक लाइन के पास आया, फिलिंग हो रही है, बट ये स्लो कंडक्टिंग फाइबर है ना, वेरी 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 स्लो, लाइक एन एलिफेंट. तो क्या हो रहा है, एट द सेम टाइम या कभी भी कोई भी, ठीक है, एट द सेम टाइम क्या होता है, एक्टोपिक बीट गेट एक्साइटेड एंड गेट फायर्ड, एक्टोपिक बीट गेट एक्साइटेड एंड गेट फायर्ड, एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट इज हैपनिंग, बिफोर द एवी नोड सेंड द इंपल्स इन द बंडल ब्रांच राइट एंड लेफ्ट, बिफोर द एवी नोड सेंड द इंपल्स into the right and left bundle branch, क्या हो जाता है, ये ectopic beat ventricle को excite कर चुका होता है, है ना, ये ectopic beat ventricle को excite कर चुका होता है. तो अगर वो ventricle को excite कर चुका होता है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे impulse आ रहा है, उससे पहले excite हो चुका, तो तब यहाँ पे atrium का क्या चल रहा था, filling, क्योंकि ये phase तो filling के लिए है ना, this phase is God made for this what, very slow, क्यों, filling के लिए, तो यहाँ पे तो फिलिंग चल रहा था जब इम्पल्स एवी नोड में था, तो फिलिंग हो रहा था, मतलब वाल्व वेर वाइड अपार्ट, और जब वाल्व वाइड अपार्ट है ना तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे सेम एक्टोपिक बीट की वजह से, एक्साइटमेंट की वजह से वेंट्रिकल जो है वो एक्साइटेड हो जाएंगे प्रीमैच्योरली, एंड द मोमेंट द वेंट्रिकल गेट एक्साइटेड प्रीमैच्योरली, वाल्व इज वाइड अपार्ट, लाउड, ओके, बट दिस लाउड वो तो है, तो सर ये तो लाउड प्रोड्यूस हुआ ना, तो इसमें तो लाउड की कैटेगरी में चला गया, वेरिएबल कैसे हुआ, वेरिएबल इसलिए कि मैं याद करो प्रॉपर्टी क्या बोला, इट प्रोड्यूस ओनली वंस. सो नेक्स्ट साइकिल आएगी ना, तो नेक्स्ट साइकिल में क्या होगा, एसी नोड से इंपल्स आया, एवी नोड के पास आया, स्लो कंडक्शन हुआ, देन वो कंडक्ट कर रहा है लेकिन ये एक्साइट नहीं होगा, एंड देन सेम नॉर्मल रूटीन यहाँ पे क्या हो जाएगा, नीचे इंपल्स आएगा टू द राइट साइड ऑफ द हार्ट, toward the left side of the heart, respectively right bundle branch and left bundle branch, ठीक है, and hence normally ventricle वापस contract करेगा जब valve optimal position में होंगे, neither wide neither narrow, like an regurgitation, right? neither wide neither narrow, तो जो optimal length है उसमें ही होगा, और normal जो sound है S1 वही produce करेगा जो हम सब में अभी है. तो पहला impulse जो था वो normal पहले समझाया, फिर कुछ हुआ और ectopic excite हो गया तो loud, फिर तीसरा मतलब ये दूसरा इंपल्स हुआ, पहला नॉर्मल आया, दूसरा लाउड आया, और तीसरा वापस ये जो अभी आया वो वापस से सॉफ्ट, मतलब सॉफ्ट लाउड, देन वापस से सॉफ्ट सॉफ्ट देन लाउड, देन वापस से सॉफ्ट लाउड, वेरिएबल, गेटिंग द पॉइंट. सो दिस इज हाउ वेंट्रिकुलर प्रीमैच्योर बीट, वेंट्रिकल की प्रीमैच्योरली बीट करवाता है दिस एक्टोपिक फोकाई. Understood all of you? And this is the reason, यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब ये ectopic foci strongly जब ventricular depolarize करके उसको contract करेगा ना, उस time यहाँ पे आपका PR interval short हो जाएगा,
द मोमेंट पी आर इंटरवल शॉर्ट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लाउड साउंड प्रोड्यूस करेगा बिकॉज वो इनिशियली उसमें जा रहा है. ठीक है, ये हुआ केस नंबर वन. अब केस नंबर टू सुनो. केस नंबर टू क्या हो रहा है कि एसए नोड ने इंपल्स पास किया. एसए नोड ने इंपल्स पास करके फिर क्या हो गया, एवी नोड के पास गया. एवी नोड अब इंपल्स पूरा मतलब डिपोलराइज हो रहा है, खुद एवी नोड डिपोलराइज हो रहा है. इट्स ऑल्सो मस्कुलर ना, राइट, एवी नोड. तो वो खुद डिपोलराइज हो रहा है, इंपल्स स्लोली स्लोली वो पास कर रहा है, फिलिंग हो रहा है. अब ऑलमोस्ट वो राइट बंडल ब्रांच में वो भेजने वाला है. ऑलमोस्ट वो राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच में भेजने ही वाला है. एंड दैट टाइम दिस एक्टोपिक बिट फायर. एट दैट टाइम एक्टोपिक बिट को थोड़ी पता है मुझे कब फायर करना है, वो तो कभी भी फायर कर सकता है. ठीक है, तो एक्टोपिक बिट एट दैट टाइम इट मे फायर, मे सर्टन टाइम्स. ठीक है, तो अगर वो फायर करता है तो उस टाइम क्या हो जाता है कि जैसे वो कंट्रैक्ट करता है, द मोमेंट इट विल यू नो फायरिंग होता है, कंट्रैक्ट करता है, लेकिन वो जस्ट फिलिंग हो चुका था और बंडल ब्रांच में आने वाला था, मतलब लीफलेट वेयर नाउ मतलब वेंट्रिकल फिल हो चुके, लीफलेट नाउ अबाउट टू गेट क्लोज विद द ऑप्टिमम लेंथ. ठीक है, और थोड़े और नजदीक आए थे और इसने वापस से साउंड प्रोड्यूस किया और वेंट्रिकल ज्यादा, तो इसकी भी बीट आई. वेंट्रिकल ये जो नॉर्मल एसए नोड से आई थी उसकी भी बीट आई और एक्टोपिक बीट की भी बीट आई, दोनों बीट आई. तो अगर लीफलेट नैरो अपार्ट है ना, मतलब ठीक है, फिर भी दो कंट्रैक्शन हो रहे हैं. कैसे कंट्रैक्शन, एक एक्साइटेबल कंट्रैक्शन फ्रॉम द एक्टोपिक बीट और दूसरा कंट्रैक्शन जो एवी नोड ने भेजा है, दोनों समअप हो गए, समेशन है ना. तो दोनों समअप होके अगर ये नैरो है ना, फिर भी समअप हो गए तो मतलब लाउडर वो फोर्सफुली कंट्रैक्ट है, तो नैरो है ना तो भी लाउड साउंड. सो वेरिएबल वेरिएशंस आ रहे हैं. So, कभी लाउड कभी सॉफ्ट, कभी लाउड कभी सॉफ्ट, सॉफ्ट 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 सॉफ्ट, लाउड सॉफ्ट सॉफ्ट सॉफ्ट, लाउड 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 सॉफ्ट सॉफ्ट सॉफ्ट, है ना. सो कॉल्ड एज एन वेरिएबल कंट्रैक्शन. एंड वेरिएबल इंटेंसिटी, अलग अलग टाइम पे अलग अलग प्लेसेस पे वो लीफलेट को कैच करते हैं व्हाइल द कंट्रैक्शन एंड हेंस इट प्रोड्यूस द वेरिएबल साउंड्स. एस वन द फर्स्ट कंडीशन आई हैव क्लियर्ड. ओके, द सेकंड कंडीशन दैट वी वुड लाइक टू नो इज द, हियर आई गो, you can also note it down, third degree hard block, third degree hard block. ठीक है, अब third degree hard block में मतलब सुना है क्या होता है, पढ़ लिया, पढ़ने के बाद एग्जाम में लिख भी लिया, वाइवा भी दे दिया, क्लिनिकली किस तरह से हमने उसको यूटिलाइज किया, दैट इज अ लैकिंग पॉइंट. स्पेसिफिकली फिजियो, ठीक है, मेडिकल वाले तो कर ही रहे हैं, दे आर एक्सपर्ट, दे आर स्मार्ट, दे आर डूइंग लॉट ऑफ हार्ड वर्क, है ना. सो यस, क्लिनिकली हमें थर्ड हार्ट साउंड को किस तरह से अप्लाई करना है ताकि हमें पता पड़े कि ये थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक हार्ट साउंड पे कैसे अफेक्ट करता है. सो क्या हो जाता है थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक, सबको पता है लेकिन फिर से मैं एक बार बताता हूँ कि एक्चुअली होता क्या है. नॉर्मल तो मैंने बता दिया कि एसए नोड से एवी नोड से इंपल्स आते हैं, स्लो कंडक्शन होता है, फिर राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांच में, फिर वेंट्रिकल कंट्रैक्ट एंड देन ब्लड आउट. नॉर्मल सबको पता है. एसए नोड से इंपल्स आए, एट्रियम वेंट्रिकल यहाँ एंड एट्रियम कंट्रैक्ट किया, पी वेव आया, फिर यहाँ पे जब एवी नोड में आया ना, तो मैं एवी नोड थोड़ा सा लार्ज करता हूँ सो दैट आई कैन टेल यू द थॉट. ठीक है, larger so that I can explain you third degree heart block, right? So I'm drawing the bigger diagram of AV node. Okay, so now see, this is the bigger diagram of AV node. ठीक है, अब क्या हो जाता है कि थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक मतलब देर इज अ कंप्लीट सेपरेशन ऑफ एवी नोड, डिसोसिएटेड, दे आर नॉट कनेक्टेड. थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक दिख रहा है अच्छे से, it is a complete dissociated or separated AV node
ठीक है, एज अ होल तो हो क्या जाता है, ऐसे नोड से इम्पल्स आए एवी नोड तक, बट एवी नोड अब आगे लेके नहीं जाएंगे, एवी नोड अब आगे लेके नहीं जाएंगे, इट इज कंप्लीटली डिसोसिएटेड. ठीक है, सो द मोमेंट द एवी नोड विल नॉट बी एबल टू सेंड द इम्पल्स इन टू द वेंट्रिकल, एट दैट टाइम वॉट इज हैपनिंग, द वेंट्रिकल इज गोइंग फॉर द क्राइसिस. क्राइसिस ऑफ वॉट? इम्पल्स, है ना. सो वेंट्रिकल इज गोइंग फॉर द क्राइसिस, बट अगेन अगेन नेचुरली, है ना, नेचुरली देयर इज इन अ वन फीडबैक दैट हैज बीन क्रिएटेड बाय गॉड. दैट फीडबैक इज व्हाट? द ओन एसए नोड विल बी जनरेटेड इनटू द वेंट्रिकल एट दिस प्लेस. ठीक, ओन एसए नोड खुद का, ओके, द ओन ऐसे नोड पेसमेकर आई वुड से जनरेटेड टू सेव द लाइफ, टू सेव द लाइफ, बट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस, द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस इज इन सच अ वे दैट फर्स्ट इट विल नॉट प्रोड्यूस रैपिडली द इंपल्स लाइक व्हाट ऐसे नोड वाज प्रोड्यूसिंग. अगर ऐसे नोड प्रोड्यूस कर रहा है मान के चलो 0.8 सेकंड पे वन, ठीक है, 0.8 सेकंड पे वन, ठीक है, तो मान के चलो कि वो पर मिनट 70-80 बीट्स पर मिनट कर रहा है ना, तो ये जो नया पेसमेकर जनरेट हुआ ना, क्योंकि यहाँ तो डिसोसिएशन हो गया थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक, तो ड्यू टू द डिसोसिएशन जो नया अपना ओन इंपल्स जनरेट करने के लिए ऐसे नोड बाय गॉड ग्रेस ऐसा मैकेनिज्म हमारे हार्ट में है, सबके हार्ट में, ठीक है. सो अगर ऐसा हो जाता है तो पेशेंट में नया ऐसा पेसमेकर जन्म लेता है, और जन्म लेने के बाद क्या करता है वो कि वो खुद की रेट पे इंपल्स प्रोड्यूस करता है, बट नॉट लाइक एसए नोड, मे बी 40-50 or 60 और अराउंड 50-60, इट इज नॉट लाइक एन 70-80 लाइक एन एसए नोड, कम प्रोड्यूस करेगा. तो अब क्या हो जाता है, ऊपर जो इंपल्स है वो कितने हैं 80, नीचे जो इंपल्स है वो कितने हैं 60, तो अब क्या हो जाएगा, देयर इज अ कंप्लीट डिसोसिएशन, कोई सिंक्रोनाइजिंग ही नहीं रहेगा. जैसे कि हम बोलते हैं ना कि If you want to perform a good dance, the group must have the synchronization. Okay, अगर dance group है, अगर dance perform करना है group में, if one want to perform a perfect classical dance, then the group must have an what coordination, है ना. तो यहाँ पे normally जब था तो atrio ventricle का coordination था, normal जब नहीं रहा, third degree heart block आया, तब अब क्या है, अब coordination नहीं रहा. ऊपर की जो स्टोरी है, मतलब ऊपर की स्टोरी मतलब एट्रियम की स्टोरी जो है वो 80 बीट्स पर मिनट कंट्रैक्ट कर रही है, नीचे की जो स्टोरी है वो नया पेसमेकर ने जन्म लिया है और वो क्या कर रहा है, खुद की स्टोरी पे काम कर रहा है, और वो 50-60 और 40-30 और 45-50 व्हाटएवर यू कंसीडर, ओके. बट वन थिंग दैट आई वांट टू लेट यू नो दैट इट इज नॉट सिंक्रोनाइजिंग विद एटीएन वेंट्रिकल, एट्रियो वेंट्रिकुलर डिसोसिएशन विल कंप्लीटली अकर, दे विल बी नॉट सिंक्रोनाइज्ड विद ईच अदर, एंड हेंस इट इज क्रिएटिंग अ प्रॉब्लम इन सच अ वे दैट नाउ What problem is? Impulse आए ऐसे नोड से, एट्रियम कंट्रैक्ट किया, एट्रियम जैसे कंट्रैक्ट किया, ठीक है, तो यहाँ पे पी वेव दिखा, पी वेव दिखा, फिर एवी नोड के पास आया. अब एवी नोड आगे इंपल्स तो क्रिएट नहीं कर रहे ना, ठीक है, वाल तो खुल गए हैं यहाँ से, तो फिलिंग चालू होगी, वाल खुल गए तो फिलिंग चालू होगी. अब मान के चलो नंबर वन, केस नंबर वन, वाल जैसे खुले ना, जस्ट एट्रियम इंपल्स आया ऐसे नोड से, ऐसे नोड से इंपल्स आया और फिर एट्रियम कंट्रैक्ट किया, और वाल जैसे खुले ना तो वाइड अपार्ट थे, क्योंकि फोर्सफुली एट्रियम खुल रहा है, पहले तो रैपिड फिलिंग के लिए एंड देन स्लो फिलिंग, तो रैपिड फिलिंग प्रेशर की वजह से वाल जो है वो वाइड अपार्ट है. और मान लो ये डिसोसिएशन में नया जो इंपल्स जनरेट है, नया जो इंपल्स जो जनरेट कर रहा है, ठीक है, न्यू पेसमेकर फॉर द वेंट्रिकल, मान लो कि उसी टाइम जब एट्रियम एवी वाल खुल गया दोनों की तरफ, माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड जैसे खुल गया, उसी टाइम पे इसने इंपल्स जनरेट किया, तो then leaflet just opened up wide apart and ventricle depolarize forcefully contract loud as one, case number one, loud as one हो जाएगा ये, है ना. but case number two, यहां पे इसने एट्रियम को मतलब ऐसे नोड ने इंपल्स जनरेट किया, एवी नोड के पास आया, अब एवी नोड जो है वो यहाँ पे आगे नहीं लेके जा रहा है, ठीक है, बट उस टाइम क्या था कि इंपल्स पास होके यहाँ पे फिलिंग प्रॉपर हो चुकी थी, इंपल्स पास होके फिलिंग प्रॉपर हो चुकी थी, बाय द टाइम ये तो स्लो कंडक्टिंग, मतलब स्लो कंडक्टिंग नहीं,
स्लो जनरेटिंग फाइबर, मतलब इम्पल्स जो जनरेट कर रहा है वो थोड़ा स्लो है, वो 70-80 बिट पे है ऐसे नोड, ये क्या है 50-60, मतलब स्लोली वो इम्पल्स को जनरेट कर रहा है, ठीक है। तो मान के चलो कि यहाँ पे इम्पल्स आ गया, अच्छे से फीलिंग हो गई यहाँ पे वाल की, बोथ द साइड माइट्रल लेफ्ट एंड दिस ट्राइकस्पिड राइट, फीलिंग हो गई और उस टाइम इसने इंपल्स जनरेट किया बाय दैट टाइम, बिकॉज स्लो है ना। तो अब ऊपर की स्टोरी अलग है, नीचे की स्टोरी अलग है, ये तो अपने आप से काम करेगा, ऊपर अपने आप से काम करेगा। तो वेंट्रिकल कंट्रैक्शन कैन कैच द लीफलेट एट एनी प्लेस एनी टाइम इन अ डिफरेंट ड्यूरेशन। आई रिपीट, वेंट्रिकल कैन कैच द लीफलेट एट एनी प्लेस एनी ड्यूरेशन इन अ डिफरेंट डिफरेंट पोजिशन ऑफ द लीफलेट, ठीक है। तो पहला जो था वो अर्ली एवी वाल खुला और वेंट्रिकल ने कैच कर लिया लीफलेट को, और दूसरा था कि अच्छे से फीलिंग हो गई, तो वाल पहले इतना खुला था, फीलिंग हो रही है, अब वाल धीरे धीरे नजदीक आ रहा है, हो रही है, नीचे ब्लड जो है ना फ्लोट कर रहा है और वापस जाने की ट्राई कर रहा है, तो वाल थोड़ा और नैरो हो गया और तब जाके नीचे की आई, ठीक है। तो नीचे का अब ऐसा तो मैं नहीं बोल रहा ना कि फोर्सफुली जनरेट कर रहा है, नॉर्मली जनरेट कर रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, नॉर्मली वो वाल नैरो हो गया, नॉर्मली नीचे वेंट्रिकल अब बीट दे रहा है उसका, ठीक है, तब जाके सॉफ्ट। तो पहला जो S1 था वो लाउड, दूसरा S1 था वो सॉफ्ट, तीसरा S1 शायद वापस से सॉफ्ट, चौथा वापस से सॉफ्ट, बट पांचवा लाउड, ठीक है। तो यहां पे मैं एक डायग्राम ड्रॉ करना चाहता हूं आपको, ठीक है। कंसीडर दिस इज S1, कंसीडर दिस इज S2, S2 थोड़ा बड़ा बताया है, इट्स इन यू नो लॉन्ग बिकॉज उसका पिच एंड इंटेंसिटी हाई होती है, ठीक है। सो कंपेयर टू S1 मैंने S2 थोड़ा बड़ा बताया, ठीक है। सो नाउ व्हाट इज हैपनिंग, S1 S2 लव डब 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 लव लव डब लव डब लव डब लव डब लव डब, ऐसा होगा, कभी हायर कभी लोअर, कभी हायर कभी लोअर। सो लव साउंड विल मे गो हाई लाउड, लव में साउंड मे गो लो, डिपेंड्स ऑन दी व्हेन द वेंट्रिकल इज कैचिंग द लीफलेट टू क्लोज, वेरी इंपॉर्टेंट। तो लीफलेट कब कैच कर रहे हैं उनको, कौन सी पोजीशन पे कैच कर रहे हैं, कौन से ड्यूरेशन पे कैच कर रहे हैं, अब वो तो हमें नहीं पता है क्योंकि ये उसकी स्टोरी चला रहा है, ओके ये उसकी स्टोरी चला रहा है, एस और एस नोड उसकी स्टोरी चला रहा है, हमें अब वी कैन नॉट कैच देम, है ना, वी कैन नॉट कैच देम। सो दिस इज व्हाट द थर्ड डिग्री हार्ड ब्लॉक, थर्ड डिग्री हार्ड ब्लॉक में दिस इज व्हाट वी गेट, अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू। सो अगेन इट इज कॉल्ड एज एन वेरिएबल, एक ही कंडीशन में एक ही एस वन में आपको लाउड भी दिखेगा और सॉफ्ट भी दिखेगा, जबकि पहले जितने भी वेरिएबल्स देखे ना, मतलब नॉट वेरिएबल्स कंडीशन देखे ना, उसमें क्या था, कंडीशन ऐसी थी जिसमें सिर्फ लाउड तो लाउड सॉफ्ट नहीं फिर, और ऐसी कंडीशन जिसमें सॉफ्ट तो सॉफ्ट लाउड नहीं फिर। तो इसमें लाउड है तो सॉफ्ट नहीं, इसमें सॉफ्ट है तो लाउड नहीं, तो ऐसी सेपरेट कंडीशन आइसोलेटेडली देखी थी। यहां पे लाउड भी ऐसी कंडीशन में है, सॉफ्ट भी इसी ही कंडीशन में है, राइट। सो अगर ऐसा मिलता है ना, तो पुट योर ब्यूटीफुल स्टेथोस्कोप इन द ईयर, ओके आई लव टू ऑस्कल्टेट, यू नो, पुट द योर ब्यूटीफुल स्टेथोस्कोप इन द ईयर लोब एंड गो विद द यू नो डायफ्राम ऑफ दैट एंड देन ऑस्कल्टेट इफ यू फील S1 लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट variable, you know, no need for ECG, no need for echo, no need for color doppler, no need for EP study, electrophysiological study, no need for anything, straight away you're diagnosed, sir, madam, you are suffering from a severe disease, third degree heart block, immediately we need to shift into ICU, immediately we need to shift you in the ICU, it's an emergency condition. Ab emergency condition ICU mein kya hota hai, that is completely a separate topic, hai na, but वंडरफुल आईसीयू मैनेजमेंट ना, वंडरफुल, बहुत सारा मतलब टेक्निक्स आपको आनी चाहिए, उसके पीछे के कंसेप्ट आपको पता होने चाहिए, उसके पीछे का लॉजिक, बहुत सारे ड्रग्स आपको पता होने चाहिए, ईसीजी अच्छे से पता होना चाहिए आपको, एबीजी एनालिसिस अच्छे से पता, चेस्ट एक्सरे आपको अच्छे से पता होना चाहिए, डिफिब्रिलेटर आपको अच्छे से पता होना चाहिए, नेबुलाइजर अच्छे से पता होना चाहिए, सक्शनिंग अच्छे से पता होना चाहिए, ट्रेकियोस्टमी एयरवे लैरिंगोस्कोप वेंटिलेटर सब कुछ अगर अच्छे से पता है, देन यू विल बी मास्टर।
ओके सो बैक टू द टॉपिक, बट तो ये बहुत सारी चीजें आपको सीखनी है. सो यस, थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक क्रिएट्स दिस. लव डब लव डब लव डब लव डब लव डब, करेक्ट. सो नाउ दिस वाज द सेकंड कंडीशन. नाउ आई विल टॉक अबाउट द थर्ड कंडीशन. थर्ड कंडीशन इज, the third condition is VTEC. VTEC ऐसे नाम सुना है शॉर्ट फॉर्म में, जिसको बोलते हैं वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया. VTEC, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया, ठीक है. अब वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में क्या होता है ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है. ये एक्टोपिक बीट है, ठीक है. उसके नीचे मैं यहाँ पे एक कुछ ड्रॉ करूंगा, तो एक्टोपिक बीट को सेपरेटर में कलर सेपरेट रखूंगा, सो यू डोंट वरी. एक्टोपिक बीट ग्रीन कलर का है और यहाँ पे दूसरा कलर मैं ड्रॉ करता हूँ, दैट कलर वुड बी प्रेफरेबल ब्लैक आई वुड से. सो लेट्स गो विद द ब्लैक. मैं बाहर की तरफ ड्रॉ करूंगा, सो इट विल बी इजी टू आइडेंटिफाई एंड अ बिट लार्ज. दिस इज द वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर एंड in that ventricular musculature there is an abnormal SA node. Haan, yes, aapke liye shayad ye shocking ho sakta hai, but in the ventricle there is an abnormal SA node. Ye sirf ek bit generate karta tha, so ectopic foci kaha maine, because it was generating only one bit. Okay, ye itself acting as an SA node. Aur ye SA node jo hai na, wo apna jo natural SA node hai na, उससे भी खतरनाक है. क्यों खतरनाक है बताता हूँ. सो आई होप सेपरेटेडली आपको दिख रहा होगा. ये ऐसे नोड प्रोड्यूस एन इंपल्स विथ 70-80 बीट्स पर मिनट, नॉर्मल है. दिस पेसमेकर, आई वुड नॉट से ऐसे नोड बट पेसमेकर, दिस पेसमेकर एक्टिंग एज एन ऐसे नोड फॉर द वेंट्रिकल. This pacemaker, new pacemaker, acting as an SA node for the ventricle, not for the atria, but it has an firing capacity higher than the SA node. So this would be around 100 and 120 or sometimes more. So called as VTEC, ventricular tachycardia. Patient is going for VTEC, है ना? ICU में शायद आप लोग गए हो और सुना होगा. Patient is going for VTEC. Suddenly come and treat the case. Patient is going for VTEC. Okay, so this abnormal node, which is acting as a pacemaker for the ventricle, has an ability to generate an impulse of around 100 to 120. This is 80. ठीक है, तो क्या हो जाएगा? Now the lower story is around 120 के speed पे, upper story is around 80 के speed पे. और उसमें भी क्या हो जाएगा कि 80 के speed पे अगर AV node पे भी आता है, ठीक है, तो एवी नोड पे आता है बाय द टाइम यहाँ पे तो फोर्सफुल, यहाँ पे तो बीच में कोई रोकने वाला नहीं है. और आप सबको पता है कि एवी नोड इज अ स्लो, वेरी वेरी स्लो, और मायोकार्डियम इज वेरी वेरी फास्ट. सिंसिटी एंड गैप जंक्शन, फर्स्ट ईयर फिजियोलॉजी, तो दे आर वेरी वेरी फास्ट कंडक्टिंग फाइबर्स. ओके, सो एट दैट टाइम व्हाट इज हैपनिंग, यहाँ पे रुक रुक के आ रहा है नॉर्मल पेस पे और यहाँ पे बढ़ रहा है, एंड इट इज नॉट इन द सिंक्रोनाइज वे. एंड जब वो सिंक्रोनाइज वे पे नहीं है तो क्या हो जाएगा? The leaflet of the valve, mitral and tricuspid respectively left and right, will be caught by the ventricle at different place, at the different position, at the different time, and hence sometimes it is loud, sometimes it's soft, sometimes it loud, sometimes it is soft, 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 then sometimes it is loud, loud, soft, soft, loud, soft, loud, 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 soft, soft, loud, loud, loud. एक ही कंडीशन में ये चलता रहेगा, जिसको बोलते हैं VTEC. क्यों? Because upper story is contracting at different rhythm, lower story is contracting because of this abnormal pacemaker responsible for the ventricle, so-called VTEC, at the frequency of around 100 to 120 beats per minute. So complete desynchronization, synchronization nahi hai. So leaflet of the valve. अब मैं यहाँ पे डायग्राम में नहीं बताऊंगा, मैं वर्ड सिर्फ सेंटेंस बोलूंगा, आपको समझने की जरूरी है, ठीक है. सो द लिफलेट ऑफ द वाल विल बी कैच बाय द वेंट्रिकुलर सिस्टोल
एट द डिफरेंट प्लेस, मतलब लीफलेट वाइड अपार्ट भी हो सकता है और नीचे कंट्रैक्शन होगा तो लाउड, लीफलेट नैरो है और कंट्रैक्शन होगा सॉफ्ट, ठीक है। अब ये ऐसा नहीं कहता है, ये नोड ऐसा नहीं कहता है कि मैं बहुत फोर्सफुली ही कंट्रैक्ट करूंगा, तो नॉर्मली जो है वही कंट्रैक्ट करेगा, है ना, समेशन नहीं है ना यहाँ पे। तो दिस इज व्हाट इट अकर्स, ओके। सो समटाइम्स लाउड, समटाइम्स सॉफ्ट, समटाइम्स लाउड लाउड लाउड, समटाइम्स सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट लाउड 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 सॉफ्ट सॉफ्ट सॉफ्ट, चलता रहता है उसका। एंड हेंस एक ही कंडीशन बट VTech, बट देयर इज अ वेरिएबिलिटी ऑफ द साउंड ऑफ S1, वेरिएबिलिटी ऑफ द साउंड ऑफ S1 एंड सो कॉल्ड वेरिएबल हार्ट साउंड, है ना, वेरिएबल हार्ट साउंड। तो ये हमने वेंट्रिकुलर प्रीमैच्योर बीट देखी, दैट इज एक्टोपिक फोकाई। दूसरा देखा थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक, दैट इज द थर्ड डिग्री AV नोड में। एंड तीसरा देखा VTech, जिसका हमने देखा ओन पेसमेकर एक्टिंग फॉर ना वेंट्रिकल। सो तीसरा कंडीशन, राइट। लास्ट कंडीशन वंडरफुली एक्सप्लेन, वेरी ब्यूटीफुल कंडीशन, ठीक है। और जो मतलब यू नो आई वॉन्टेड टू लेट यू नो एग्जैक्टली व्हाट हैपेंस इन इट, एट्रियल फिब्रिलेशन, द लास्ट कंडीशन विच इज सो इंपॉर्टेंट दैट आई वॉन्टेड टू लेट यू नो इज द एट्रियल डिफिब्रिलेशन, ठीक है। क्या होता है एट्रियल फिब्रिलेशन में, यहां पर लिख देता हूं, एट्रियल फिब्रिलेशन, ठीक है। सो एट्रियल फिब्रिलेशन, ठीक है, दिस एट्रियल फिब्रिलेशन में क्या हो जाता है, ठीक है। तो अब यहां पर मैं थोड़ा सा डायग्राम रब करूं, I hope guys, those who are watching me on YouTube live, they are enjoying the session. Yes. So, atrial fibrillation, मतलब आप ventricle की बात नहीं करूंगा, मैं atria की बात करूंगा, फिर बाद में ventricle पे आएंगे, होता क्या है, क्योंकि leaflet valve तो तभी close होंगे जब ventricle close systole में जाएगा। तो फिब्रिलेशन की वजह से एट्रिया में, वेंट्रिकल में क्या चेंजेस है, ठीक है। सो विच कलर, यस लेट मी गो विद द डार्कर वन, दैट इज ब्लैक ओनली, चलो ओके। इन द एट्रियल फिब्रिलेशन देयर इज मल्टीपल There is a multiple excitatory myocytes. Multiple excitatory myocytes. Is it visible? Yes, it is. So in the atrium, there is a multiple excitatory myocytes. ठीक है, दिस मल्टीपल एक्साइटेटरी मायोसाइट, यू नो व्हाट डज इट डू, इट हैज एन कैपेसिटी, इट हैज एन कैपेसिटी, मल्टीपल एक्साइटेटरी मायोसाइट, इट हैज एन कैपेसिटी टू जनरेट एंड गेट एक्साइटेड ओन, टू जनरेट एन इम्पल्स एंड गेट एक्साइटेड ओन एंड जनरेट एन इम्पल्स। तो ये देखो, ये इसने ना इम्पल्स जनरेट कर दिया, जनरेटेड एंड इम्पल्स इन मल्टीपल डायरेक्शन। अब उसको नहीं पता है ना कि मेरे को तो ऐसे नोड पे जाना है, कोई भी डायरेक्शन में वो कर सकता है। दिस मायोसाइट्स इज हाईली एक्साइटेड, सो यस इट इज विजिबल। सो सी मल्टीपल मायोसाइट्स इन द एट्रियम, ओके, विच हैज एन एबिलिटी टू एक्साइट देमसेल्फ एंड प्रोड्यूस एन इम्पल्स, ठीक है, सो कॉल्ड एट्रियल फिब्रिलेशन, फिब्रिल तड़प ना, तड़पता है वो ना, तो वो मतलब ऐसे ऐसे वाइब्रेट करता रहता है, वाइब्रेट करता है, बिकॉज मल्टीपल यू नो दैट मायोसाइट हैज बीन एक्साइटेड एंड देन इट इज गोइंग फॉर वाइब्रेशन, बिकॉज अब इतने सारे इम्पल्स आ गए, कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है। अब एवी नोड तो फुल कन्फ्यूज, एवी नोड तो फुल कन्फ्यूज। सबसे पहले क्या होगा वो मैं आपको बताता हूँ, द मोमेंट ये जो होता है ना, तो आपको पता है ये कितने रेट एंड रिदम पे करता है, हाउ मच द रेट एंड रिदम दैट दे डू। ओके, यहाँ पे मतलब यहाँ पे भी मैं, दिस इज दी ओवर दी आउटर लेयर ऑफ दी एट्रियम, ठीक है।
So at what rhythm they do, you know? The rhythm is 300 to 400. Yes. एस नोड कितना है 70 टू 80. फिब्रिलेशन में ये लोग कितना करते हैं 300 टू 400. ठीक है. सो ड्यू टू दिस 300 टू 400 फर्स्ट थिंग क्या होगा, वो एस नोड को सप्रेस कर देगा. फर्स्ट थिंग मेक अ नोट ऑफ इट, वो एस नोड को सप्रेस कर देगा. द मोमेंट इट सप्रेस द एस नोड व्हाट हैपेंस, नाउ एस नोड इज आउट ऑफ द पिक्चर, सप्रेस्ड हो चुका है. ठीक है. अब ये सारे जो मायोसाइट एक्साइटेड है ना, they would love to travel towards the AV node. They would love to travel towards the AV node. अब ये तो मैंने बताया था कि अगर आप मेरा ECG का लेक्चर सुनोगे तो वहां पे मैं आपको बताऊंगा कि AV node क्यों ऐसा है. It's in a separate again, you know, half an hour theory. तो मैं half an hour यहाँ पे मैं नहीं ले सकता हूँ वापस से. ठीक है. वो मैं separately ECG अगर मैं लूंगा, by chance अगर मैं लिया ECG, ठीक है, तो मैं उसमें AV node का पूरा property बताऊंगा कि वे क्यों slow है. है ना, आप लोग जैसे कि those who are listening to me, they know me very well. If I speak a single word, I explain why it is to see. मैं बोल रहा हूँ very, very, very slow. लेकिन मैं क्यों slow है वो नहीं बताया अभी तक, क्योंकि वो ECG में आता है. अभी नहीं बताऊंगा मैं. So इतना समझो, you got to believe me, it is a very slow. अब क्या हो जाता है, 300 to 400 impulses all together fibrillating in the atrium and coming towards the AV node. AV node is so much confused which to take and which not to take. I come again. SA node suppressed due to the वो 80 beats per minute है, ये तो 300 400 हो चुके हैं. Fibrillation हो रहा है atrium में. अब क्या हो रहा है कि AV node is getting so much confusion because all the impulse love to travel downward. All the impulse love to travel downward. और जैसे वो love to travel downward, ठीक है, क्या हो रहा है, सारे impulse क्या नीचे जाएंगे, नहीं जाएंगे. थैंक गॉड वी नीड टू एट दैट टाइम से थैंक गॉड. व्हाट वी नीड टू से थैंक गॉड, क्यों, गॉड हैज क्रिएटेड एवी नोड वेरी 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 स्लो. अगेन हमारे लिए वो सेवियर है एवी नोड, हमारे लिए वो सेवियर है एवी नोड. तो अगर वो वेरी वेरी स्लो कंडक्शन नहीं होता तो पेशेंट तो लॉन्च हो जाता. Died, I mean, sorry. So, AV node made in such a way that physiologically, by God grace, that it will carry an impulse in a very, very, very slow way. So, यहाँ से 300, 400 impulse trying to come to the AV node, but AV node का nature है कि वो बहुत slow conducting fiber है, बहुत कम लोगों को अंदर लेगा. ठीक है, तो जैसे एक impulse आया मतलब वो depolarization जाएगा, डीपोलराइजेशन में जाएगा, डीपोलराइज से रीपोलराइज होते हैं, उसको वापस से टाइम लगेगा, वापस से टाइम लग के बीच में थोड़ा रिफ्रैक्टरी पीरियड आएगा, रिफ्रैक्टरी मतलब पॉज इन बिटवीन. सो रीपोलराइजेशन डीपोलराइजेशन और वो बहुत स्लो हो रहा है एंड इन बिटवीन देयर इज अ रिफ्रैक्टरी पीरियड. ठीक है. सो बिकॉज ऑफ दैट व्हाट इज हैपनिंग, द इंपल्स व्हिच इज सपोज टू बी जनरेटेड इन द वेंट्रिकल इज नॉट एट द रेगुलर रिदम नाउ. एक इंपल्स आया डीपोलराइज हुआ, ठीक है, अब ये बहुत सारे इंपल्स ना जबरदस्ती एवी नोड में अंदर पेनिट्रेट करने के ट्राई करते हैं. देयर आर नंबर ऑफ इंपल्स 300 टू 400, दे आर फोर्सफुली ट्राइंग टू पेनिट्रेट इनटू द एवी नोड. एवी नोड ने एक इंपल्स लिया, डीपोलराइज हुआ, रिपोलराइज हुआ, रिफ्रैक्टरी पीरियड, तो जो रिफ्रैक्टरी पीरियड आता है ना उसमें वापस से दूसरा इंपल्स घुस जाता है. सो जो नॉर्मल रिदम से चलना चाहिए था ना, वो नॉर्मल रिदम अब डिस्टर्ब हुई बिकॉज मल्टीपल this myocyte, excited myocyte I would rather say, is poking the AV node so many times that AV node does not get where to catch and where to leave. कौन से impulse को पकड़ूं और कौन से जाने दूं. Refractory period जो बीच में आता है ना, तो एक impulse गया है, depolarize हो रहा है, बीच में refractory period, वो दूसरा भी ले रहा है जो उसको नहीं लेना चाहिए था, लेकिन वो दूसरा भी ले रहा है, तीसरा भी ले रहा है, चौथा भी ले रहा है. सो दिस वेंट्रिकल इज गेटिंग द इंपल्स अकॉर्डिंग टू व्हाट एट्रियल फिब्रिलेशन इज सेंडिंग एंड दैट इज अबनॉर्मल. तो वेंट्रिकल कभी फोर्सफुल अच्छे से कंट्रैक्ट करेगा, कभी रिलैक्स होकर कंट्रैक्ट करेगा, कभी वापस से फोर्सफुल, कभी रिलैक्स होकर करेगा, वापस से कभी रिलैक्स. कब होगा, क्योंकि जब वो नॉर्मली वो उसने किया था. फटाफट कब होगा, प्री मैच्योर, जब उसने रिफ्रैक्टरी फील्ड में अबनॉर्मली दो तीन इंपल्स एक साथ ले लिए, फिर वापस से रिलैक्स, जब एक ही इंपल्स आया
तब अबनॉर्मली वापस से चार पांच इंपल्स एवी नोड में घुस गए डीपोलराइज करने के लिए, वापस से फोर्सफुली और जल्दी फटाफट और वापस से स्लो. तो कभी कभार यहाँ पे समेशन हो रहा है, कभी कभार नहीं हो रहा है, कभी कभार हो रहा है, कभी कभार नहीं हो रहा है. फोर्सफुली कंट्रैक्टिंग sometimes relaxing, forcefully contracting, sometimes relaxing. And at the same time, यहाँ पे leaflet of the valve की position क्या है? Accordingly वो, जैसे कि यहाँ पे contract किया forcefully, और leaflet of the valve जो है वो wide apart थे, ठीक है? तो loud as one. लेकिन यहाँ पे forcefully contract नहीं कर रहा है, normally contract कर रहा है, और leaflet की जो position थी वो narrow, wide नहीं थी, narrow थी. Filling अच्छे से हो गई थी, और तब ये contract किया, तब क्या होगा ये? Soft. So due to the atrial fibrillation, ऐसा बोल सकता हूं कि अपर चैम्बर्स में डिस्को डांस चल रहा है, लोअर चैम्बर में जैसे कि कोई डेथ हो गई है, कोई इंपल्स नीचे नहीं आ रहा है. अपर चैम्बर डिस्को डांस, लोअर चैम्बर साइलेंट. जब एवी नोड अच्छे से देगा उसके ऊपर डिपेंड करके रहना है कि वो आए मुझे कंट्रैक्ट करे, वो आए वो मुझे कंट्रैक्ट करे. सो अपर चैम्बर्स डिस्को डांस, लोअर चैम्बर साइलेंट, है ना? So this is what the atrial fibrillation that I wanted to let you explain कि अब exactly यहाँ पे होता क्या है. तो ये मैंने आपको अच्छे से समझाया, जहाँ पे sometimes forcefully contract, multiple impulse अगर AV node में आ गए तो, और normally आया एक impulse जो normally आना चाहिए, जैसे ऐसे node से एक impulse आया AV node पे, ऐसे ही suppose इसमें से myocyte, excited myocytes में से कोई एक impulse उसने carry किया तो normal, multiple किया दो तीन तो वो ज्यादा, और तीन चार किया तो और ज्यादा, मतलब वी डोंट नो वो कितना करेगा कितना नहीं करेगा. दैट डिपेंड्स ऑन पेशेंट टू पेशेंट कंडीशन इंडिविजुअली. ऑल वी नीड टू नो दैट व्हाट इज हैपनिंग इन द एट्रियल फिब्रिलेशन एंड हाउ द डिफरेंट डिफरेंट टाइम द डिफरेंट डिफरेंट पोजिशन द लीफलेट गेट कैच बाय द वेंट्रिकल सिस्टोल एंड हेंस एस वन विल बी लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट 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 लाउड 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 सॉफ्ट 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 लाउड सॉफ्ट लाउड सॉफ्ट लाउड. एक कंडीशन बट एस वन इज डिफरेंट वेरिएबल. So called as in variable heart sounds. I hope. So major four condition that I wanted to explain. The major four condition. First one is the premature ventricular beat. Okay. So ventricular premature beat, that is ectopic foci, one single foci. So एक beat करेगा. ठीक है. वो कब करेगा? कौन सी cycle में करेगा? नहीं पता है. एक ही beat करेगा. So that was the first thing. Second thing that we saw, that is the third degree heart block. This was this. Complete dissociation of the AV node and hence new pacemaker will generated for the ventricle. 60 beat पे ये काम करता है, 80 to 70 to 80 beat पे ये काम करता है. ऐसा ये 50 है, ये 80 है. So complete dissociation, no synchronization. So again the leaflet will be get closed by the ventricle at the different time, different interval and the different space of the leaflet. So again there is a variability. Third thing then the VTAC, ventricular tachycardia. This is acting as a pacemaker for the ventricle. So here is the fast conduction because it is in ventricle. Okay, so fast conduction and hence what is happening over here? 120 की speed पे ये चल रहा है और ये 80 की speed पे चल रहा है. 40 का gap है बीच में. ठीक है. तो upper story is different, lower story is different, and then the leaflet will be catched by the ventricle in the different time, different place, and the separation of the leaflet will also be different. So loud soft, loud soft, loud soft. And last में हमने atrial fibrillation देखा. So hereby, in intensity, three things. comes together. Okay. One loud S1, जो हमने last lecture में दे चुका. दूसरा soft S1, वो भी last lecture में देख चुका. और तीसरा था जो मैंने last lecture में नहीं ले पाया था वो ये था. This was the variable. This was the variable S1. तो आज का जिन लोगों ने मतलब YouTube पे देखा होगा ना, मैंने वहां पे जो flyer Piyush Jain sir ने लिखा है और जिन लोगों ने देखा है अच्छे से, those who have read, वहां पे मैंने बोला था part टू जिसमें क्या है variable heart sound. तो ये है वेरिएबल हार्ट साउंड. आई होप यू आर हैप्पी विद दिस. ओके. तो क्लिनिकली कौन सी कंडीशन में क्या क्या होगा और क्या क्या नहीं होगा और ईसीजी में कब कैसे कैसे दिखेगा. ठीक है. ईसीजी में अभी इतना मतलब ज्यादा नहीं दिखा रहा हूँ वो, मैं अगेन आई एम टेलिंग इट्स अ सेपरेट स्टोरी ईसीजी. इफ यू वॉन्ट टू लिसन ईसीजी फ्रॉम मी, यू नो यू ड्रॉप अ कमेंट इन चैट बॉक्स. डेफिनेटली इफ मैक्सिमम कमेंट्स ऑन ईसीजी आई विल डेफिनेटली टेक फॉर यू पीपल, है ना? But yes, I need your feedback. Yes. So now variable heart sound is over. अब जब heart sound variabilities मतलब intensity वगैरह सब over हो चुकी थी, तो मैंने फिर last lecture याद करो, continuation में आ रहा हूँ कि फिर मैंने splitting चालू किया था, splitting of the heart. हाँ, one more thing.
Okay, one more thing. Those who wants to take the screenshot, please take the screenshot. Those who are live right now, I should come this way so light comes better way. So those who wants to take the screenshot, they can take a screenshot. Good. I hope it is done now. So ये खत्म होने के बाद मैंने स्प्लिटिंग चालू किया था. स्प्लिटिंग में मैंने नॉर्मल स्प्लिटिंग बताया था. नॉर्मल स्प्लिटिंग में क्या था, M1 component, T1 component. Majorly M1 and T1 जो component splitting होता है adolescent life में, later of the life it gets fused together. मतलब one component ही होता है, one single sound ही सुनाई देता है, split नहीं होता है. क्यों ऐसा होता है adolescent में, वो मैंने beginning of this lecture में आज बता दिया था. अब क्या हो जाता है कि normal splitting में मैंने बताया था कि left ventricle forcefully contract कर रहा है तो mitral valve gets closed quite early than the tricuspid speed, so split हो गया. दूसरा मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, आज वापस से यहाँ पे एक सिर्फ रिमाइंडर दे देता हूँ, डिटेल में नहीं जाऊंगा. ड्यू टू द इंस्पिरेशन, ड्यूरिंग द इंस्पिरेशन वी आर क्रिएटिंग द इंट्राथोरेसिक प्रेशर नेगेटिव, सो वी कैन सक द एयर इन. सो द इंट्राथोरेसिक प्रेशर बिकम नेगेटिव, सो वी कैन सक द एयर इन, बट एट द सेम टाइम फॉरगेट अबाउट द एयर, लेट्स कंसिडर अबाउट द वॉल्यूम ऑफ द ब्लड. सो वी पुल द ब्लड बैक इन टू द हार्ट फ्रॉम द सुपीरियर वेना कैव, फ्रॉम द इंफीरियर वेना कैव, वी पुल द ब्लड बैक इन टू द हार्ट because of the intrathoracic pressure getting decreased. So intravenous cava pulls the blood back into the right side of the heart, and superior venous cava brings all the blood from the head and neck into the right atrium. So during the inspiration, the blood will pull back into the right atrium. So the filling of the right atrium will be high. Okay, volume overload, right? So filling जो राइट एट्रियम की है वो फीलिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, और ज्यादा बढ़ने की वजह से क्या होगा कि it will take longer time to empty it into the right ventricle. For example, right atrium filling ज़्यादा हो गई, it will take long time. Valve ऐसा खुल गया, valve got open, so it will take longer time to come into the ventricle. Okay, so valve will be remain wide open for a longer period of time. और यहाँ पे तो normal है, तो ये तो contract होके close हो गया. तो ये जो close होना था early, वो तो close हुआ, लेकिन ये delay close हुआ. तो T1 component delayed. तो further more splitting. पहली स्प्लिटिंग तो हो रही थी क्लोजर की वजह से प्रेशर, दूसरी स्प्लिटिंग सेम T1 कंपोनेंट थोड़ा डिले हो गया, तो ये अर्ली हो गया, ये डिले हो गया, तो वाइड स्प्लिटिंग. ये नॉर्मल फिजियोलॉजी है, पैथोलॉजिकल नहीं है, ठीक है? तो ये मैंने नॉर्मल फिजियोलॉजी बता दी थी. पैथोलॉजिकल फीजर में मैंने क्या बोला था, M1 कंपोनेंट या तो अर्ली जाएगा या तो T1 कंपोनेंट लेट चला जाएगा. M1 कंपोनेंट अर्ली या T1 कंपोनेंट लेट. अगर M1 कंपोनेंट अर्ली चला गया तो उसके कौन कौन से एग्जांपल मैंने दिए थे, तो वुल पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम एंड लॉन्गेनन सिंड्रोम, लॉन्गेनन लेवाइन सिंड्रोम, ठीक है? पीआर इंटरवल शॉर्ट कर देता था, वो पीआर इंटरवल शॉर्ट कर देता था. तो उसमें आपको दिखेगा ये दैट द यू नो स्प्लिटिंग में M1 कंपोनेंट क्वाइट अर्ली, ठीक है? जैसे कि यहाँ पे भी हमने कुछ कुछ कंडीशन देखी, लेकिन ये वेरिएबल है, तो कभी कभार M1 कंपोनेंट अर्ली, कभी कभार वो क्लोज, कभी कभार अर्ली, कभी कभार क्लोज, क्योंकि वेरिएबिलिटी है. तो इसको कंसिडर मत करना प्लीज, तो कंफ्यूज मत होना इसमें, ठीक है? सो M1 कंपोनेंट को अर्ली लाने के लिए याद करो मेरा लाउड S1 वाला, लॉन्गेनन लेवाइन सिंड्रोम एंड वुल पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम, ठीक है? तो वो हो गया अर्ली. और लेट कंपोनेंट T1 को लेट करना है, मतलब जैसे कि मान के चलो ये M1 है, लेफ्ट साइड का M1 या T1 है. M1 अभी ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल फिजियोलॉजिकल है. अब लॉन्गेनन लेवाइन सिंड्रोम के लिए वो अर्ली क्लोज हुआ, तो अर्ली स्प्लिट हो गया, ठीक है? या फिर वुल पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम, ये नॉर्मल था, अर्ली क्लोज हो गया, तो अर्ली साउंड आया, ठीक है? तो स्प्लिटिंग बढ़ गया, मैं स्प्लिट दिखा रहा हूँ, ठीक है? तो स्प्लिट हो गया, तो ये M1 कंपोनेंट लेफ्ट साइड का एंड T1 कंपोनेंट राइट साइड का. अब क्या होगा कि अब T1 कंपोनेंट जो है ना वो लेट जा रहा है, कैसे? राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, याद करो मेरा लास्ट लेक्चर, ठीक है? राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, अगर राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक यहाँ पे ब्लॉक हो चुका, ठीक है, तो यहाँ से इंपल्स आगे जाएगा ही नहीं, तो राइट साइड ऑफ द हार्ट पे क्या होगा, वो क्लोजर नहीं होगी, वेंट्रिकल सिस्टोली नहीं हो रही है, है ना? तो क्लोजर नहीं होगा. लेफ्ट साइड ऑफ द बंडल से इंपल्स जा रहा है, लेफ्ट साइड को वो कंट्रैक्ट कर रहा है, फिर ये एक बार हो गया लेफ्ट साइड का, तब वो यहां से यहां मतलब स्प्रेड होगा. इट विल गो फॉर अ कंट्रैक्शन राइट वेंट्रिकल, बट आफ्टर वेंट्रिकल, सॉरी आफ्टर लेफ्ट वेंट्रिकल, द राइट वेंट्रिकल विल गो फॉर अ कंट्रैक्शन. एंड हेंस व्हाट हैपेंस, वहां पे क्या हो जाता है, T1 कंपोनेंट जो टाइम पे आना चाहिए था राइट बंडल ब्रांच से, वो नहीं आया क्योंकि ब्लॉक है, तो वो राइट लेफ्ट वेंट्रिकल पहले कंट्रैक्ट कर चुका, तो नॉर्मल M1 कंपोनेंट आया, लेकिन फिर राइट लेफ्ट वेंट्रिकल से राइट में इंपल्स गया और फिर उसको कंट्रैक्ट कर रहा है, तो ये M1 तो अपनी जगह पे है, T1 अब लेट क्लोज हो रहा है, तो सेपरेट हो गया. सो वापस से
सेपरेशन. सो आइदर टेक M1 अर्ली और यू टेक T1 लेट. ठीक है, जैसे ASD मैंने बोला था, ASD. ठीक है, ASD में क्या होता है, एक तो वेंट्रिकुलर सॉरी एट्रियम की फिलिंग जो सुपीरियर वेने का इंफीरियर वेने के वजह से तो जो होनी है वो तो होनी ही है. ठीक है, जो यहाँ से ऊपर आएगा वो तो आएगा, लेकिन लेफ्ट टू राइट शंट भी होगा, तो एडिशनल वॉल्यूम ओवर वॉल्यूम ओवरलोड. तो वॉल्यूम ओवरलोड की वजह से ट्राइकस्पिड वाल्व को लॉन्ग टाइम के लिए खुला रहना पड़ेगा, बिकॉज इट हैज टू इजेक्ट ऑल द ब्लड आउट इनटू द वेंट्रिकल सिस्टम. सो क्या हो जाएगा कि जो वाल्व है वो लॉन्गर टाइम के लिए खुला रहेगा एंड देन लेट क्लोज होगा, एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट इज हैपनिंग, द T1 कंपोनेंट गेटिंग लेट. सो अगेन स्प्लिटिंग. तो दीज आर द पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग मैंने बताई थी आपको. लेकिन एक चीज जो लास्ट क्लास मेरी रह गई थी वो था सुडो स्प्लिटिंग. तो पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग हमने देखी, पहले देखी नॉर्मल स्प्लिटिंग, प्रेशर वाली एंड इंस्पिरेशन वाली. फर्स्ट नॉर्मल स्प्लिटिंग. पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग में M1 कंपोनेंट अर्ली, T1 कंपोनेंट लेट स्प्लिट हुआ, वो हमने देखा. अब हम देखेंगे सुडो स्प्लिट. तो सुडो स्प्लिट क्या होता है वो हम देखना चाहते हैं. ठीक है, सो आई एम गोइंग टू रब दिस डायग्राम एंड देन विल गो फॉर द सुडो स्प्लिट. ठीक है, आई विल टेक जस्ट हाफ एन आवर, नॉट मोर देन दैट. डन. यस, सो लेट मी रब दिस नाउ. आई होप यू आर थरो विथ द होल कंसेप्ट. You know, few of the students have a habit of, you know, reading in the early morning. Few of the students have a, you know, have a habit of reading in the late night. I don't know, but how many of you are agree with that? Yes. So, sudo split. सुडो स्प्लिट के लिए सबसे पहले ना मैं यहाँ पे एक डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से थोड़ा बहुत पता पड़े. लास्ट क्लास वी हैव सीन अबाउट द एरिया ऑफ ऑस्कल्टेशन. दिस इज मैन्यूब्रियम, दिस इज स्टर्नम. फ्रॉम मैन्यूब्रियम स्टर्नम, ओके, फ्रॉम हियर द अपर एंड द फर्स्ट रिब कम्स. Then junction, second rib. Then third rib. Then fourth rib. Then fifth rib. Then sixth rib. Okay, so this is how somewhat I have tried to draw the thorax. This is functionally, not pure anatomically, just to make you understand function. Okay, in here I would like to draw the intercostal space. So between first and second rib there will be now first, second and third may second respectively, third, fourth and fifth. ठीक है, यहाँ पे मैं आपको क्लाविकल ड्रॉ करके दे देता हूँ, सो दैट मिड क्लाविकुलर लाइन वी कैन आइडेंटिफाई. सी गाइस, wonderful concept is coming, huh? Sudo split and then where to auscultate, this is the last part. Wonderful concept. From here this is the clavicle that I have drawn. Yes, we see. And this clavicle, there is a mid clavicular line. So this yes, mid clavicular line. एंड यहां पे हमने लास्ट टाइम डिस्टिंग्विश किया था कि ये हमारा है माइट्रल एरिया. दिस इज अवर माइट्रल एरिया, राइट? ठीक है, एंड दिस लोअर लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर. ठीक है,
लोअर लेफ्ट टर्नल बॉर्डर इन द फिफ्थ फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस हमने ट्राइकस्पिड एरिया डिस्टिंग्विश किया था. तो यहाँ पे आई विल राइट ट्राइकस्पिड एरिया. अब ये ट्राइकस्पिड एरिया टूवर्ड द स्टर्नम क्यों है, क्योंकि हार्ट ऐसे रोटेट है, राइट वेंट्रिकल इज नियर टू द स्टर्नम, ऐसा है ना, तो ऐसे रोटेट है स्टर्नम एग्जैक्ट, इसके पीछे मेरा स्टर्नम मतलब स्टर्नम के पीछे इसकी है, तो ये नजदीक स्टर्नम से है. अपेक्स बीट क्या है, जैसे ऐसे हार्ट हो गया तो अपेक्स बीट स्टर्नम मिड लाइन में, अपेक्स बीट यहाँ पे, और लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे वाइब्रेट कर रहा है तो माइट्रल कॉम्पोनेंट यहाँ पे आ रहा है, तो दिस इज माइट्रल एरिया. ठीक है, डिटेल में आपको समझना है तो मेरा लास्ट लेक्चर एक बार देख लीजिएगा, देख लेना फॉर द व्यूअर्स हु इज लिसनिंग टुडे फर्स्ट टाइम टू मी. ओके, सो मैंने लास्ट क्लास है मेरा उसमें यूट्यूब पे है, जो जस्ट गो थ्रू इट, आई हैव वंडरफुली एक्सप्लेन व्हाई दिस इज लाइक दिस. सो नाउ दिस इज द ट्राइकस्पिड एरिया, दिस इज द माइट्रल एरिया. नाउ व्हाट इज हैपनिंग, सूडो स्प्लिट. ठीक है, अब यहां पे मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं. ठीक है, अब मान के चलो कि ये मेरा M1 कंपोनेंट है और ये मेरा T1 कंपोनेंट है. विजिबल? यस. सो ये मेरा M1 कंपोनेंट है, ये मेरा T1 कंपोनेंट है. आई एम नॉट मेंशनिंग व्हाट इज M1 एंड व्हाट इज T1 बिकॉज़ आई नीड टू यू नो यूटिलाइज दिस बॉल राइट नाउ. सो दिस इज M1 फर्स्ट, दिस इज T1 लेटर ऑन. ठीक है, अब यहाँ पे फिर S2 आ जाता है. अब S2 हमने डिटेल में गए नहीं है. ठीक है, सो मैं सिर्फ S2 को इस तरह से मैं ड्रॉ कर देता हूँ. A bit dark so that you can identify. Why this is a bit dark? Can you identify? Because this is louder than S1. So, lagna chahiye thoda, hai na? Yes. So this is S1. This is S2. S1. S2. है ना, तो अब क्या हो जाता है, सुनो. जैसे कि ये S1 है, मतलब वेंट्रिकुलर सिस्टोल, मतलब वेंट्रिकुलर सिस्टोल, तो यहाँ पे क्या चल रहा था, वेंट्रिकुलर डायस्टोल चल रहा था. तो अगर ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल है ये फेज, तो अगर एट्रिया की बात करो तो ये क्या हो जाएगा, ये एट्रियल सिस्टोल कहलाएगा. वन मोर टाइम, S1 कब सुनाई देता है, वेंट्रिकल सिस्टोल, एवी वाल गेट क्लोज. तो ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, तो अगर ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब बिगनिंग ऑफ द सिस्टोल जहां पे S1 आया था, बिगनिंग, क्योंकि एवी वाल्व तो तब खुल मतलब बंद हो जाएंगे ना, तो बिगनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल दिस वाज S1, तो ये क्या है, बिफोर S1 क्या आएगा, ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल. तो अगर ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल है, तो अगर मैं एट्रियम की बात करूं तो ये यहां पे क्या होगा, उस टाइम एट्रियल सिस्टोल कहलाएगा. करेक्ट? ठीक है, तो ड्यू टू दिस एट्रियल सिस्टोल, ड्यू टू दिस एट्रियल सिस्टोल क्या हो जाता है, अब अच्छे से सुनना यहां पे. ठीक है, क्या हो जाता है, दिस इज द एट्रिया, वेंट्रिकल, दिस इज द वाल्व, माइट्रल वाल्व, this is the aortic valve. Good? Yes. So kya ho jata hai? Now listen, what is happening? Yes. Let me, because concept is based on the myocardium. Okay. And these are the thickness and the myocardial fiber. Now I'm talking about the
सूडो स्प्लिट. ओके, नॉर्मल स्प्लिट समझा दिया, पैथोलॉजिकल स्प्लिट समझा दिया, सूडो स्प्लिट क्या होता है और सूडो क्यों कहा जाता है वो भी मैं बताऊंगा. ठीक है, सो अब क्या करते हैं, नॉर्मल फिजियोलॉजी सबको पता है कि ब्लड नीचे आया, एवी वाल खुल गया, ब्लड नीचे आया, वेंट्रिकल जब कंट्रैक्ट करेगा वाल क्लोज हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा तो एस वन ब्लड फिर वापस से यहाँ पे जाएगा और ये वाल को खोल देगा नो साउंड. लेकिन फिर जब वेंट्रिकल यहाँ पे प्रेशर डाउन हो जाएगा, ब्लड वुड लाइक टू कम बैक फ्रॉम द एट्रिया डाउन, एट्रिया मतलब अर्टा से डाउन, तो ये वाल पे प्रेशर देगा एंड देन सेमिलर वाल विल गेट क्लोज S2. और इन बिटवीन यहाँ पे क्या चल रहा था, ये पूरा आपका सिस्टोल एंड देन यहाँ पे जैसे डायस्टोल में चला गया है तो S2. ठीक है, सो ऐसे कह सकते हैं कि S1 एंड S2 के बीच में सिस्टोल है वेंट्रिकुलर का. दिस इज बिगनिंग ऑफ द सिस्टोल, दिस इज एंड ऑफ द सिस्टोल. एंड खत्म हो गया, सिस्टोल पूरा खत्म हो गया, तब ये वाल क्लोज हो जाएगा. सो S1 एंड S2 इन बिटवीन देयर इज नो वेंट्रिकुलर सिस्टोल. ठीक है, यहाँ पे एट्रियल सिस्टोल, क्योंकि यहाँ पे वेंट्रिकुलर डायस्टोल चल रहा था तो यहाँ पे एट्रियल सिस्टोल. अब सुनो स्टोरी कि एट्रियम से ब्लड अब यहाँ पे नीचे आ रहा है. नाउ इन सिस्टमिक हाइपरटेंशन आफ्टर लोड इज वेरी मोर, टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस इज सो मच हाई एंड ड्यू टू दी इंक्रीज इन टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस एंड इंक्रीज इन द सिस्टमिक हाइपरटेंशन, दिस वेंट्रिकल हैज टू जनरेट सो मच टेंशन. लैपलेस इज लॉ. This ventricle has to generate so much tension to create more pressure because tension was directly proportional to the pressure. ठीक है, pressure is tension divided by radius. So myocardium has to generate so much tension to produce so much pressure because total peripheral resistance को overcome करके उसको बाहर जाना है for the systemic circulation. So what is happening, the blood is coming and then it is forcefully contracting, but at one point of time so much blood pressure, type 2 hypertensive patient, for example 160 to 180 mmHg ke patient ko yahan pe kya ho jayega, hypertrophy. So this hypertrophy kya ho jayega pata hai, it will be something like this. The size of the myocardium has been increased due to the hypertrophy. Size of the myocardium has been increased drastically. Okay. तो आप देख रहे हो वेंट्रिकल की साइज कम हो गई और मायोकार्डियम की थिकनेस बढ़ गई बिकॉज ऑफ द हायर टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस एंड हायर द सिस्टमिक प्रेशर एंड बिकॉज ऑफ दैट द वेंट्रिकल हैज टू कंट्रैक्ट फोर्सफुली एट वन पॉइंट ऑफ टाइम इन टाइप 2 हाइपरटेंसिव पेशेंट वेयर द ब्लड प्रेशर मोर देन 160 टू 180. एट दैट टाइम क्या हो जाता है, यहाँ पे हाइपरट्रोफी हो जाती है एंड दिस हाइपरट्रोफी इज नाउ प्रेशर फॉर द एट्रियम. This hypertrophy is in a pressure for the atrium. मतलब क्या, एट्रियम से अब ब्लड नीचे आना है ना तो एट्रियम को बहुत फोर्सफुली कंट्रैक्ट करना पड़ेगा, एट्रियम को बहुत फोर्सफुली कंट्रैक्ट करना पड़ेगा. एंड अगर एट्रियम को बहुत फोर्सफुली कंट्रैक्ट करना पड़ रहा है तो अब नॉर्मल फिजियोलॉजी सुनो, जब ब्लड वाल खुल जाता है, ब्लड जब नीचे आता है ना तो ब्लड साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है. मैंने कभी भी जनरेशन ऑफ S1 में ऐसा नहीं बोला कि साउंड ब्लड जो नीचे आया ना तो साउंड प्रोड्यूस हुआ. मैंने क्या बोला था, वाइब्रेशन जो सेटअप होता है ना, लिफ्लेट अप डाउन द होल एपरेटस इज वाइब्रेटिंग एज इन अ होल चैम्बर. ओके, दैट टाइम द साउंड प्रोड्यूस थ्रू द सॉफ्ट टिश्यू ओवर द चेस्ट वॉल, है ना. तो मैंने कभी नहीं बोला कि ब्लड साउंड क्रिएट करेगा, करेक्ट. ये नॉर्मल फिजियोलॉजी थी. अब पैथोलॉजी की बात कर रहा हूँ कि वेंट्रिकल इतना सो मच यहाँ पे लार्ज हो चुका है, ठीक है, दैट एक्ट एज एन रेजिस्टेंस फॉर द
एट्रियम दैट अगर उसको यहाँ पे नीचे आना है तो फोर्सफुली ब्लड को नीचे लाना पड़ेगा बिकॉज चैम्बर बहुत नैरो हो चुका है. द चैम्बर हैज बीन बिकम वेरी नैरो. ठीक है, द चैम्बर हैज बिकम वेरी नैरो एट दैट टाइम द ब्लड विच इज कमिंग आउट ऑल द वे फ्रॉम द एट्रियम. सो एट्रियम विल हैव टू कंट्रैक्ट सो मच फोर्सफुली. ठीक है, एट्रियम विल हैव टू कंट्रैक्ट सो मच फोर्सफुली. एंड एट दैट टाइम जब एट्रियम फोर्सफुली कंट्रैक्ट कर रहे हैं और नीचे साउंड भेज रहे हैं, मतलब ब्लड भेज रहे हैं, तो ये जो ब्लड जो है ना, इट विल क्रिएट अ साउंड ओवर देयर व्हाइल ट्रैवलिंग फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल. आई रिपीट, ड्यू टू द हाइपरट्रॉफी द वेंट्रिकल डायमीटर हैज बीन रिड्यूस्ड एंड नाउ due to the pressure, diameter reduced, मतलब pressure increase, due to the pressure, now atria has to forcefully contract to send the blood. But ज्यादा इतना भी contract नहीं करेगा कि वो कुछ और sound produce करे, है ना, सिर्फ इतना forcefully contract करेगा ताकि blood जो है वो forcefully नीचे आए. तो rushing of the blood against the resistance, rushing of the blood against the resistance, for example, if you open up your mouth and exhale the air, it will not produce sound. But if you make the your lips close and then you make O and then blow the air out, it will whistle. Like we are calling someone, right? So it will whistle. So narrow, this narrow space and the forcefully blood is coming down. So that narrow space and higher pressure, narrow space and higher pressure, and the blood is coming with the force because against the pressure aa raha hai. So with the force and atria is also contracting to push it hard, and that time narrow diameter and forceful rush of the blood is producing the sound is called as an S4. Okay, so here kya hua, valve khula hai, mitral valve khula hai, but what is happening, we are getting this sound. So before S1, kyunki close to nahi hua valve, so before S1 additionally we see the sound. Okay, and that sound over here is something like this. ओके, सो बिफोर S1 क्योंकि ब्लड आ रहा था, यहाँ पे मैंने क्या बोला, एट्रियल सिस्टोल, ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, मतलब वेंट्रिकुलर डायस्टोल ये हुआ. तो अगर ये डायस्टोल है वेंट्रिकल का, तो एट्रियम का क्या होगा, ये सिस्टोल, है ना, ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है तो ये क्या हो गया, वेंट्रिकुलर डायस्टोल. अगर ये वेंट्रिकुलर डायस्टोल है तो एट्रियम में उस टाइम क्या चल रहा है, सिस्टोल. तो एट्रियम में अगर सिस्टोल चल रहा है और S1 क्लोज नहीं हुआ और फोर्सफुली अगर आपकी लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी हो गई, सिस्टमिक हाइपरटेंशन टाइप 2 टाइप का है, तो उस टाइम क्या हो जाएगा, फोर्सफुली ब्लड इज कमिंग डाउन एंड प्रोड्यूसिंग अ साउंड, एडिशनल साउंड, पैथोलॉजिकल साउंड, एंड दैट साउंड इज कॉल्ड एज एन S4. ओके, दैट साउंड, जस्ट अ मोमेंट, जस्ट गिव मी 1 मिनट, माय होल टी-शर्ट हैज बीन गॉन द ग्रीन कलर, यस बैक, not a problem. So it producing the S4 just before the closure of this leaflet of mitral valve. So before S1 you will see the S4. ab kya ho jata hai, pseudo split samjhata hu, ke pseudo split kyun kehte hai ise, don't take it as a controversial. Okay, before I'm speak something, don't take it as a controversial, it's in a knowledge. There are few, you know, medicos, they get misunderstanding that when they auscultating the split, okay, in the older age, jabke maine bola tha ki split nahi honi chahiye, theek hai, so in the older age split nahi honi chahiye, lekin agar jab wo young mein auscultate kar rahe ho, split dhoond rahe hain, theek hai, younger age mein ऑस्कल्टेट कर रहे हो, स्प्लिट ढूंढ रहे, एंड देन दे गेट द हर्ड स्प्लिटिंग बिकॉज ऑफ द एज एंड यंगर एंड देर इज नो डिजीज, दे माइट फील दैट देर इज नो डिजीज. तो वो जो स्प्लिट वो अज्यूम कर रहे हैं ना, फ्यू मेडिकोज दे अज्यूम दैट दिस इज S1 बिकॉज S1 में स्प्लिट है यंगर एज में, सो दे अज्यूम दिस इज S1,
instead of S1 and S4, nahin. I come again. Why it is pseudo? Pseudo matlab misconceptually heard the sound is called as a pseudo sound. Or misconceptually kise hai? Mujhe, main meri baat karu to when I started hearing, you know, jab maine ye start kiya tha sunne ka, mujhse bhi galti hui thi. We are not in complete person. We are incomplete people. Okay, galti kabhi se bhi ho sakti hai. Isliye maine bola before I make a statement, it is not, I don't want to create any controversy, but just to make you understand that if few medicos may misunderstand that ke jo splitting sunai di hai wo S1 ki M1 and T1 hai. Matlab wo splitting actually M1 T1 ki nahi hai, splitting hai S4 and S1 ki. S1 S4 sunai diya closer se pehle aur fir S1 aaya to thoda sound change hua. और वो जो स्प्लिट हुआ वो स्प्लिट को मान लेते हैं कि माइटल एंड ट्राइकस्पिड कंपोनेंट का स्प्लिट हुआ, बट वो माइटल एंड ट्राइकस्पिड का स्प्लिट नहीं है, वो स्प्लिट है S4 एंड S1 का. तो अब क्वेश्चन ये है कि सर तो हम डिस्टिंग्विश कैसे करेंगे कि ये S4 और S1 का है और नॉट दिस यू नो M1 एंड T1 कंपोनेंट. क्वेश्चन तो होना चाहिए ना, और ये मैं आपको सिखाए बगैर क्लास क्लोज भी नहीं कर सकता हूँ. सो यस, नाउ बैक द कंसेप्ट के उसको सेपरेट कैसे करना है. सो सी S1 जो है ना, ठीक है, वो कंपेयर टू S2 लो पिच साउंड है, इतना तो पता था 20-30 हर्ट्ज का, ये 50 हर्ट्ज का है. लेकिन कंपेयर टू S1 जो S4 जो है ना वो उससे भी लो पिच साउंड है. नंबर वन, नोट इट डाउन, दोज़ हू आर लिसनिंग मी राइट नाउ ऑन द यूट्यूब, मेक अ नोट ऑफ दैट. द S1 इज लो पिच कंपेयर टू S2, बट S4 इज लो पीच कंपेयर टू S1. मतलब S4 सबसे लो पीच, फिर S1 एंड देन S2. तो अगर ये लो पीच साउंड है मतलब बहुत कम सुनाई देगा, मतलब कम सुनाई देगा मतलब उसकी पीच कम होगी, है ना. तो वो बहुत ही इन पीच एंड इंटेंसिटी इट विल बी वेरी लेस सॉफ्ट टाइप ऑफ थिंग. ओके, दैट इज द नंबर वन कैटेगरी. सेकेंड थिंग, ये S4 कहाँ पे आया, वेयर डज इट केम, where does it came. This S4 is generating in the only, make a note of that, S4 is generating only and only in the left ventricle, not in the right ventricle. Aap bolo ke sir right ventricle kyun nahi, ek simple question, iske bare mein detail mein nahi jaunga. Do you see hypertrophy in the left side or the right side? You got the answer, hope you got. Left side of the heart is having the more frequent and more hypertrophy compared to right. So agar right side ki hypertrophy agar chalo maan bhi lo ke sir kabhi ho gayi to pulmonary stenosis hai agar ho gayi to agar wo ho gayi to bhi wo itna forcefully pressure nahi dega tricuspid valve ko ke wo forcefully yahan pe aapko S4 create kare, nahi dega. Kyunki right ventricle mein pressure generate kitna hota hai, 30 mmHg, left mein kitna hota hai, 120 mmHg. So right ventricle hypertrophy system में blood जाता है, ज्यादा hypertrophy होती है, pressure ज्यादा होता है, तो this S4 only heard in left side, not in the right side. और अगर ये left side कोई heard होता है, तो अब ये diagram देखो, आपको क्या लगता है, अगर left side left chamber पे heard हुआ, तो वो tricuspid पे जाएगा कि mitral पे जाएगा? Of course mitral. See the, you know, the flash card is getting open one by one and you will get the concept ki kaise differentiate karna hai. So agar wo sirf left side pe agar wo produce ho raha hai S4 because left ventricular hypertrophy is quite far than the right one, and hence at that time what is happening, the S4 will be heard more at the mitral area because ye left ventricle apex big ko represent kar raha hai, theek hai, neither at the ट्राइकस्पिड एरिया, क्योंकि राइट साइड पे S4 नहीं आने वाला है, ठीक है. सो अगर S4 को अगर आपको सुनना है तो कहां पे सुनोगे, माइट्रल एरिया पे सुनोगे, ठीक है, क्योंकि माइट्रल कंपोनेंट में S1 तो लाउड है ही, प्लस वहां पे S4 आ रहा है, तो S4 पहले आएगा, फर्स्ट S4 विल कम, देन AV valve विल गेट क्लोज एंड देन S1 विल कम. सो द फर्स्ट साउंड स्प्लिटिंग ओवर हियर अगर माइट्रल कॉम्पोनेंट पे अगर सुन रहे हो तो वो पहले S1 आएगा एंड देन सॉरी S4 आएगा and then while close होगा then S1 आएगा. Usually पहले मैंने normally मैंने पहले class में मैंने बोला था, क्या बोला था, यहाँ पे सिर्फ mitral components सुनाई देता है और यहाँ पे splitting, वो normal splitting physiological not abnormal, वो normal splitting यहाँ पे थी, ठीक है. ये अब उस time splitting मैंने नहीं बताया था, बोला था,
अब सूडो स्प्लिटिंग जब आया, ठीक है, तो सूडो स्प्लिटिंग मतलब क्लिनिशियन मे गेट कंफ्यूज्ड दैट ये ट्रू स्प्लिटिंग है, नॉट सूडो स्प्लिटिंग. ट्रू स्प्लिटिंग मतलब जो नेचुरली होना चाहिए वो. सो दे मे गेट कंफ्यूज्ड कि ये ट्रू स्प्लिटिंग है, बट ये ट्रू स्प्लिटिंग नहीं है, ये सूडो स्प्लिटिंग है. सूडो स्प्लिटिंग को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, वो माइट्रल एरिया पे सुने देगा. लेकिन पहले क्या था, माइट्रल एरिया पे सिर्फ M1 कॉम्पोनेंट था. अब क्या आ गया, अलॉन्ग विथ M1 यहाँ पे S4 भी है. सो माइटल एरिया पे यहाँ पे M1 प्लस S4, करेक्ट. लेकिन ये ट्राइकस्पिड एरिया पे राइट साइड पे S4 होता है कभी, नहीं होता. तो अगर राइट साइड पे यहाँ पे S4 नहीं होता है, तो बेस्ट हर्ड ओवर द M1 नेचुरली. आई कम अगेन, नेचुरली M1 पे स्प्लिटिंग नहीं होता है. अगर हुआ स्प्लिटिंग तो वो क्या है, S4 प्लस S1. दिस इज हाउ यू नीड टू आइडेंटिफाई, है ना. सो ये पता पड़ेगा कि ये सूडो स्प्लिट है, ट्रू स्प्लिट नहीं है. ट्रू स्प्लिट होगा तो ट्राइकस्पिड पे होगा M1 T1, ट्राइकस्पिड पे आ जाएगा M1 and T1 नॉर्मल इन यंग एडल्ट, ओल्डर एज में नहीं होगा. तो ट्रू स्प्लिट सुननी है तो ट्राइकस्पिड पे. लेकिन पैथोलॉजिकल सूडो साउंड सुनना है S4 के साथ, तो S4 में S4 जो है वो लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट में आता है एंड बिफोर द क्लोजर ऑफ AV वाल्व. तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे, क्योंकि राइट साइड पे नहीं आएगा, राइट साइड बिकॉज S4 इज वेरी लो पिच लो इंटेंसिटी, तो ये राइट साइड पे नहीं जाएगा. और राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी होती भी नहीं है ज्यादा, अगर होती भी है तो 30 mmHg प्रेशर होता है, तो वो कोई एडिशनल साउंड ब्लड प्रोड्यूस नहीं करेगा. गेट दैट, मेक अ नोट ऑफ इट ऑल दिस थिंग. एंड हेंस क्या हो जाएगा यहाँ पे, यू विल कम टू नो दैट S4 एंड S1 विल बी बेस्ट हर्ड ओवर विच इज पैथोलॉजिकल. सॉर्टेड, आई बिलीव इट इज सॉर्टेड. Okay, so this is how the component comes. Now, last part. Now, 15 minutes left. Okay, so last part, what is happening? Sometimes, मैंने बोला था आपको कि जब aortic valve, due to any reason, जैसे अगर calcified हो गया, aortic हो गया, ठीक है, या फिर any other issues, okay, rheumatic fever, because of that, opening may produce sound, और वो sound click था. ओपनिंग में प्रोड्यूस अ साउंड, और वो साउंड क्या था, क्लिक. अगर एवी वाल में ओपनिंग में साउंड होता तो स्नैप, एवी वाल में ओपनिंग होता है तो स्नैप. एंड सेमिनल वाल दैट इज aortic valve में अगर खुलता है साउंड के साथ तो वो क्लिक है. तो समटाइम्स क्या हो जाता है, ड्यू टू द इरोजन, ड्यू टू द यू नो रक्चर इन द वाल, ड्यू टू द कैल्सिफिकेशन फाइब्रोसिस इन द वाल, when they get a bit open in a initial stage, agar pure stage stenosis ho chuka hai to wo to close hi rehne wala hai, kabhi open nahi hoga. lekin initial stage mein stenosis ho chuka hai, fibrotic hone ka chalu hai lekin calcified nahi hua hai, to wo slowly khulne ka chalu karega. jab khulega na tab aawaz karta hoga, because it doesn't want to open but blood is forcing to get open. to wo nahi khulna chahta hai but blood ke force ki wajah se usko khulna hai. but initial stage pe, लेटर स्टेज पे तो जब वाल पूरा कैल्सिफाइड हो गया तो फिर तो दुनिया इधर के ऊपर हो जाए, वाल नहीं खुलेगा तो नहीं खुलेगा, प्योर कैल्सिफिकेशन, है ना. सो इनिशियल मॉडरेट स्टेज पे, माइल्ड एंड मॉडरेट स्टेज ऑफ द एओर्टिक स्टेनोसिस, ब्लड विल पुश एंड वाल विल गेट ओपन बट विद द साउंड, एंड दैट साउंड इज अ क्लिक. और वो क्लिक आपको ना, देखो यहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल चालू हुआ, S1 क्लोज हुआ, यहाँ पे S1 साउंड सुना दिया, ये क्लोज हुआ, वेंट्रिकुलर सिस्टम चालू हुआ. जैसे चालू हुआ प्रेशर यहाँ पे बढ़ेगा तो aortic valve को खुलना पड़ेगा, सेमिनल वाल को खुलना पड़ेगा. तो सेमिनल वाल जैसे खुलेगा, ठीक है, तो यहाँ पे होता है समवेयर ओवर सेमिनल वाल विल गेट ओपन बट नो प्रोड्यूसिंग नो साउंड. बट अगर पैथोलॉजी है लाइक स्टेनोसिस की बात मैंने की, फाइब्रोटिक की मैंने बात की, अर्ली स्टेज माइल्ड एंड मॉडरेट स्टेज की, तो यहाँ पे फर्दर इट विल प्रोड्यूस अ साउंड. And this is the sound of click. This is the sound of click. So again, visible, yes. So this is S4 abnormal. This is S1, S2 normal. S1 mitral and tricuspid component normal. And this again, now this is not S4, not S3, nothing. It is just a click. Okay? It is just a click. So neither S4, neither S3, neither S1, neither S2. It is a click. ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ C. Click. It is a click sound. Just a moment.
Yes, I'm back. So it is producing a click. And because of click, now again, many of the medical student, you know, they are trying to get the concept in the initial days, they may get misconceptual that S1 और तुरंत क्लिक सुनाई दिया क्योंकि S1 आया क्लोजर ऑफ दी AV valve, वेंट्रिकल कंट्रैक्ट कर रहा है ज्यादा, aortic valve खुल गया, खुला, आवाज आई. लेकिन यहां पे जो स्प्लिटिंग की आवाज आई ना, तो S1 एंड C, दिस क्लिक कंबाइंड जो आवाज आई ना उसकी सेपरेशन, क्लिनिशियंस अंडरस्टैंड दैट दिस इज S1 ओनली अगेन, बट S1 का स्प्लिट हो रहा है mitral एंड tricuspid का. फॉरगेट अबाउट दिस राइट नाउ, ये कॉम्पोनेंट भूल जाओ अभी. Forget about this component. Listen about this component. So, jab ye component ki baat karte, to clinician may understand that this wonderful S1 jo split ho raha hai in a young age, because stenosis jo hai na, wo stenosis aapko matlab rheumatic fever young age mein ho sakta hai, congenitally ho sakta hai, to young age mein aapko sunai dega click, theek hai. So, clinician may find that this split is just an S1 split, mitral and tricuspid component, just because of a young age, nothing else. And then patient go back home, but still click unidentified. Click was unidentified. अब ये click जो है ना, वो किसके वजह से है? Opening of the aortic valve और opening of the pulmonary valve. तो ये aortic valve, aortic area and pulmonary area जो होते हैं ना, वो कहाँ पे होते हैं पता है? Base of the heart पे. कहाँ पे होता है? Aortic and pulmonary area is located in the base of the heart. ठीक है, because वो थोड़े upper side पे होता है compared to AV valve. Seminal valve is located a bit upper side compared to this AV valve. तो ऐसा मान के चलो, this is, you know, the aorta is going all the way like this. ऐसा होकर के और ये तो cross हो जाते हैं. तो यहाँ पे मुझे right side पे aortic area दिखेगा, left side पे मुझे pulmonary area दिखेगा. तो यहाँ पे second intercostal space के आसपास यहाँ पे this area, ठीक है, black and blue cell. So this area in a second intercostal space, this area is in a aortic area, and with the blue pen on a second intercostal space left side, this is the pulmonary area. In a second intercostal, because they are at the base of the heart. Base of the heart थोड़ा ऊपर की तरफ होता है और पीछे की तरफ होता है. So this is the aortic, मतलब क्या है? Left ventricle है. Aorta जैसे निकला, ऐसे ascending and arch बन रहा है. तो arch जहाँ से बन रहा है, तो वो left side पे ज़्यादा आता है. Sorry, right side पे ऐसे थोड़ा ज़्यादा आता है. ठीक है. So this is the aortic area. Right ventricle जो यहाँ से pulmonary trunk बाहर निकल रहा है, ऐसे बाहर right ventricle pulmonary trunk ऐसे बाहर निकल रहा है, तो वो यहाँ पे pulmonary area देगा आपको. Correct. ठीक है. तो ये click जो है वो aortic area, aortic open हुआ, aortic valve इसके वजह से हुआ, and pulmonary valve खुलवा तो उसके वजह से हुआ. तो this click might be because of the aortic stenosis, तो यहाँ पे सुने देगा. अगर pulmonary stenosis है तो उसको यहाँ पे सुने देगा. Now अब ये जो splitting है वो कैसे सुनना है और कैसे true splitting से separate करना है, ये मैं बताता हूँ. उसके लिए सबसे पहले patient comes into the department and normal and has a true split. True split मतलब this center one. Normal S1 and S1 में M1 and T1 normal split, ठीक है. तो कहाँ सुनाई देगी? Best tricuspid area पे. Clear? Because T1 component heard at the tricuspid, right side पे है ना tricuspid area. So best heard यहाँ पे. यहाँ पे क्यों नहीं? क्योंकि T1 component loud नहीं है, तो वो यहाँ पे left chamber पे नहीं आ पाएगा, mitral area के पास नहीं आ पाएगा, apex bit के पास नहीं आ पाएगा. तो यहाँ पे क्या है आपका? Tricuspid. तो T1 component है, लेकिन M1 यहाँ पे कैसे पहुंच गया? क्योंकि ये जो है ना apex bit पे वो बहुत loudly produce करता है, ठीक है, compared to T1 M1 is loud, है ना. तो यहाँ पे M1 भी यहाँ पे सुनाई दे सकता है. तो true split कब हुई यहाँ पे? Tricuspid area पे. So first case number one, that true split will be heard at the tricuspid area. Case solved. Case number two, S4 and S1. तो S4 जो है वो left ventricle में ही होता है, right में नहीं होता है. और S4 जो है वो low pitch sound है, तो ट्राइकस्पिड पे नहीं जाएगा, क्योंकि वो तो राइट साइड का है, ट्राइकस्पिड एरिया राइट साइड ऑफ द हार्ट का है ना, ट्राइकस्पिड एरिया. और S4 जो है बहुत लो पिच होता है, तो लो पिच मतलब माइट्रल एरिया पे आएगा. तो S1 एंड S4 यहाँ पे सुनाई देगा. सो व्हेन द पेशेंट इज कमिंग टू द डिपार्टमेंट एंड पेशेंट इज हैविंग द माइट्रल एरिया पे स्प्लिट साउंड, माइट्रल एरिया पे, यूजली माइट्रल एरिया पे नहीं होते हैं, सिर्फ M1 कॉम्पोनेंट का. इफ यू गेट
they split at the mitral area, what happens? Can anyone drop the things in the chat box of YouTube video? Yes, S4 and S1. Pathology. Understand that. Now, case number three, split ho rahi hai. It is not true split. It is a pseudo split. True split matlab sirf ye S1, M1 and T1 component. Lekin ab pseudo split matlab ye C ke saath. That is click. Hai na? Ye S4 bhi matlab pseudo split hi tha. Lekin wo maine explain kar diya abhi. C, that is click. This click sound aur ye S1 ko clinician mante hai ki ek hi hai. S1 ka split hai. S1 ka split hai. Separate nahi hai. Click and S1 separate नहीं है, सिर्फ S1 का mitral and tricuspid click हो रहा है, ऐसा मान के चलते हैं, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, a good clinician or good cardiologist or good cardiac surgeon, what they do, you know, the click because of the aortic stenosis, तो यह aorta पे सुनाई देगा, aortic area पे, correct? So the click of the aortic valve का, तो aorta पे सुनाई देगा, तो aortic valve पे सुने देगा and that sound may travel to the mitral area also. This opening of the click may sound, the may travel to the mitral area also. So the aortic area and mitral area, because the sound may travel back also, sound may travel up also. So sound heard here also, sound heard here also. Mitral area because the sound coming back, aortic area because sound is in the aortic itself. So this sound is heard here and here. What does it mean? It means that I am getting the click. The physician must. Agar yahan pe aapko kuch aa raha hai awaaz, theek hai, aur agar aap auscultate kar rahe ho yahan pe aur aapko yahan pe bhi aa raha hai, to samajh jana ke wahan pe aortic stenosis mild or moderate stage pe hai. Auscultation ko clinically use kar rahe hain hum, hai na? So this is the aortic stenosis classical. Now, अगर क्लिक पल्मोनरी स्टेनोसिस के वजह से है, अगर क्लिक पल्मोनरी स्टेनोसिस की वजह से है, तो क्या हो जाएगा? ठीक है, अब कंसिडर के अभी यहाँ पे मैं राइट वेंट्रिकल में ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, जस्ट अंडरस्टैंड दैट कि अगर राइट वेंट्रिकल है और पल्मोनरी वाल ओपन हो रहा है, माइल्ड है स्टेनोसिस या मॉडरेट स्टेनोसिस है, सो व्हाइल इट इज गेटिंग ओपन ड्यू टू द प्रेशर इट प्रोड्यूसिंग अ बिट साउंड बिकॉज इट इज अ फाइब्रोस्ट, इट इज यू नो अबाउट टू गेट कैल्सिफाइड, अबाउट टू नॉट येट, सो वो खुलेगा तो थोड़ा मतलब जैसे दरवाजा खुलते और जंग लग गई होते तो खोलने में भी आवाज आती है, दरवाजा पे जंग लग गई हो तो खोलने में भी आवाज आती है ना, उसी तरह से वाल अगर खुल रहा है और जंग लगने की अब तैयारी है, ठीक है, वहां पे कैल्सिफाइड हो तो वो खुलने की तैयारी, तो वो प्रोड्यूस करेगा साउंड, और जब पल्मोनरी स्टेनोसिस में साउंड प्रोड्यूस होता है तो कहाँ पे बेस्ट हर्ड होगा? पल्मोनरी एरिया। तो यहाँ पे जैसे aortic click में aortic area में, यहाँ पे pulmonary area में, लेकिन यहाँ पे जैसे aortic area का back downward यहाँ पे आता था, back downward यहाँ पे आता था, तो ये pulmonary area का back downward कहाँ पे जाएगा? right side पे है, तो of course tricuspid area है ना, make a note of it, absolutely wrong, tricuspid area पे नहीं जाएगा वो, the reason behind that, this pulmonary click अगर है AV valve, AV node जैसा, very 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 slow, और I would say very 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 less intensity or pitch, तो इतनी less intensity pitch वाला है ना, this click of pulmonary stenosis के sound है ना, कि वो tricuspid area तक नहीं आएंगे, it will not, it will just heard at the pulmonary area only, not nowhere else. तो अगर आप ऑस्कल्टेट करते हो पल्मोनरी एरिया में और साउंड आपको आ रहा है क्लिक, ठीक है, इट सजेस्ट दैट पल्मोनरी स्टेनोसिस हैज बीन स्टार्टेड. ओके, सो फाइनल कैप्चर, मैडम इफ यू आर लिसनिंग टू मी, लास्ट 2 मिनट्स, फाइनल कैप्चर नंबर 1, पेशेंट इज कमिंग टू द डिपार्टमेंट एंड हैविंग द ट्रू स्प्लिट मतलब नॉर्मल S1 and M1 T1 component both. True split, कहाँ पे सुने देगा? Tricuspid. Correct. Number one case खत्म. Case number 2, if the patient is coming to the department, apparently there is a splitting of S1. Apparently, ठीक है, splitting of an S1, but it is not heard here. It is heard here. Splitting of S1. तो क्या हो जाएगा? S4 and S1. क्योंकि apparently split हुआ है. यहाँ पे heard नहीं हो रहा है. यहाँ पे हो रहा है. Mitral area पे, मतलब S4 भी आ रहा है, split हुआ ना apparently, अब check करना है कि apparently exactly क्या है,
तो वो अपेरेंटली को एग्जैक्टली में चेक करने के लिए जब ऑस्कल्टेट करोगे तो ये क्या चला जाएगा आपको M1 पे आएगा। तो अगर M1 पे साउंड पे स्प्लिट हो रहा है तो क्या हो जाएगा आपका S4 एंड S1। तो S4 मतलब समझ जाने का कि हाइपरट्रॉफी है, ब्लड प्रेशर अचानक से चेक करोगे देखेगा आपको टाइप 2 हाइपरटेंशन या टाइप 1 हाइपरटेंशन। कोरिलेट करो, बहुत मजा आएगा। कार्डियोलॉजी इज वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। कोरिलेट करो तुरंत, यहाँ पे जैसे S4 सुने दिया तुरंत ब्लड प्रेशर चेक करो, टाइप 2 हाइपरटेंशन ना निकले तो मुझे बताना। सेकंड थिंग, केस नंबर 3, पेशेंट डिपार्टमेंट में आता है, अपरेंटली स्प्लिट है लेकिन ट्राइकस्पिड एरिया पे नहीं स्प्लिट दिख रहा है, ओल्ड एज है ना, ट्राइकस्पिड पे नहीं दिख रहा है, स्प्लिट यहां पे दिख रहा है, स्प्लिट यहां पे दिख रहा है, बट अ गुड क्लिनिशियन कीप द क्लिक साउंड इट ऑल्सो इन माइंड, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है तो S4 को मतलब हम एक्सट्रैक्ट करने का ट्राई करते हैं कि शायद S4 है, बट अ गुड क्लिनिशियन S4 के साथ क्लिक को भी माइंड में रखता है, तो इमीडिएटली जैसे यहाँ पे स्प्लिट सुनाई दिया ना वो तुरंत यहाँ पे चेक कर लेता है एक बार, लेट मी चेक। अगर यहाँ पे नहीं है कोई साउंड, नॉर्मल है, दैट इज मीन्स S4 S1 कन्फर्म, लेकिन यहाँ पे साउंड आया आया तो ये S4 नहीं है, फिर ये बन जाता है क्लिक एंड S1, और उसको रिकन्फर्म करने के लिए ब्लड प्रेशर चेक कर लो, ब्लड प्रेशर विल बी नॉर्मल, दैट मीन्स S4 नहीं है, रिकन्फर्म बाय गिविंग द ब्लड प्रेशर, तो तब पता पड़ेगा कि लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी नहीं है। इको भी देख लो, इको में पता पड़ जाएगा कि द वॉल ऑफ द मायोकार्डियम इज थिकन्ड और नॉट, मैंने बोला था 5 सेंटीमीटर स्क्वायर पे होता है ना, सो यू चेक दैट ऑल्सो। तो अगर यहाँ पे ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, थिकनेस नहीं है, और यहाँ पे आपको साउंड मिल रहा है तो वो S4 नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पे दिख रहा है तो मतलब वो क्लिक हो गया, और रीचेक करोगे तो आपको ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहेगा और थिकनेस भी नॉर्मल रहेगी, तो कंफर्म हो जाएगा कि ये तो अब एरोस्टिक स्टेनोसिस में वाल जा रहा है, करेक्ट। तो ये केस नंबर 3 हुआ। नाउ केस नंबर 4, इन केस नंबर 4 क्या हो जाता है कि अपरेंटली स्प्लिट इट इज नॉट हर्ड एट ट्राइकस्पिड एरिया, ओके, ओल्ड एज, अपेरेंटली इट इज नॉट हर्डिंग एट द ट्राइकस्पिड एरिया, इट इज स्प्लिट इज नॉट इवन हर्ड एट द माइट्रल एरिया, नॉट हर्ड एट द माइट्रल एरिया ऑल्सो, बट ट्राइकस्पिड कॉम्पोनेंट, माइट्रल कॉम्पोनेंट जो यहाँ पे आपको जो नॉर्मल एक फ्यूज होकर सुनाई देंगे वो एक यहाँ पे सुनाई दे रहे हैं, टॉप ऑन दैट लास्ट में जब ऑस्कल्टेट करते हो ना तो पल्मोनरी आर्टरी पे एक साउंड आ रहा है, मतलब aortic नॉर्मल है, ट्राइकस्पिड नॉर्मल है, माइट्रल नॉर्मल है, बट एक साउंड यहाँ पे सिर्फ पल्मोनरी आर्टरी का आ रहा है, वेरी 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 लो पिच साउंड, ठीक है, वेरी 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 लो पिच साउंड जो ट्राइकस्पिड एरिया पे ट्रैवल नहीं करेगा, माइट्रल में तो डेफिनेटली नहीं करेगा क्योंकि ये पल्मोनरी एरिया में है तो वो लेफ्ट साइड पे तो आएगा ही नहीं, बीच में सेप्टम है बड़ा सा, वेरी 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 लो पिच है तो यहाँ पे तो जाएगा नहीं, अर्टा में भी नहीं जाएगा, तो उसके पास चांस क्या है, सिर्फ पल्मोनरी एरिया। तो अगर कहीं पे भी कुछ भी नहीं मिल रहा है, M1 is normal, यहाँ पे M1 T1 is normal, यहाँ पे aortic में कोई sound नहीं है लेकिन sound pulmonary artery में, that is pulmonary stenosis का beginning, pulmonary stenosis का beginning, and the moment you see that you can again go for an echo, okay, you will get to know that the pulmonary wall is, you know, mild or moderate stenosis, okay, and this low, very low, low, low pitch sound, my last statement, मैंने पहले भी बोला था आज भी बोल रहा हूँ, हाई इंटेंसिटी साउंड, हाई पिच साउंड, पुट द ब्यूटीफुल स्टेथोस्कोप इन द ईयर एंड हर्ड विद द बेल, हाई इंटेंसिटी हाई पिच साउंड, इफ इट इज अ वेरी वेरी लो पिच तो सिर्फ और सिर्फ S4 को और S4 को और क्लिक साउंड को सुनने के लिए डायफ्राम ने बेल यूज करो, बिकॉज बेल इज मेड अप ऑफ टू हर्ड द लो इंटेंसिटी साउंड। There might be a few of the students, they know the concept of bell and diaphragm, but still I would like to, you know, let you know that high intensity sound heard with the diaphragm, matlab agar aapko M1 sunna hai suno yahan pe, T1 aur M1 dono sunna hai suno yahan pe, theek hai, aortic click sunna hai click, theek hai, to bhi aap diaphragm se sun sakte ho, lekin agar pulmonary ka click sunna hai to aapko डायफ्राम नहीं बट बेल यूज करना पड़ेगा, ओके, बिकॉज बेल इज मेड अप ऑफ ओनली टू अंडरस्टैंड और ओनली टू हियर द लो पिच लो इंटेंसिटी साउंड, एंड दिस इज हाउ द होल कंसेप्ट ऑफ सुडो स्प्लिटिंग, द
the whole concept of pseudo splitting and the whole concept how to herd and where to differentiate clinically, not physiologically. Physiologically sab sunte hain S1 S2. Clinically kya hota hai, kahan pe sunna hai, kaise differentiate karna hai, differential diagnosis aapko bhi aana chahiye. When you are auscultating and becoming master after 1 year, 2 year, 3 year, and if you are sitting next to the cardiologist and if you are talking that, sir, I have identified this, and if cardiologist cross check it, and if it is right, your value, think what will be your value. They will think, oh, right, you know this. Wonderful, wonderful, I appreciate. You will get the appreciation, right? So hereby, part two, mastering the S1. I hope now you are mastering, but practice is needed now. See, this is the whole theoretical concept I have explained. Because see, practical aap kab karoge? Theory hogi nahi aapke paas, concept hoge nahi, practical kahan karoge aap? So 50% job I have made done for you. Are you ready to rest of the 50% fulfill? Right? So yes, Dr. Piyush Jain sir, madam, thank you very much for providing me and such a platform to reach out to the people through the medium of YouTube live, and people are listening to me. They will be happy. And I'm very happy and very excited that yes, the last part which was remained in the part one, today I fulfilled, completed, and the expectation of the many of the people that I have fulfilled. So I conclude my session. Class dismiss. Thank you, sir. Thank you very much for the wonderful session, part two. And there are no questions on YouTube, but there is a request. Can you hear me, sir? Yes, sir. There is a request that they want you to take ECG theoretical part here, like maybe on the next session, maybe this week or next week. So we can arrange the same sessions with you like this, because I think YouTube live was better than the Zoom, because the people were able. That is what I also find, sir. This is what I also find, that the Zoom through the Zoom is the one medium through which we are going live to the YouTube is very. Today I felt very good, sir. You know, there was no disturbance. Exactly. No one was getting at me. You know, there was no, you know, the notification in between. So because sometimes kya hota hai, sir, on the record I would like to tell that, you know, many of the people are left the group, then join the group, left the group. Very disturbing. People may get demoralized that yeah, people are left leaving and then I'm taking lecture. So this was the quite good. Even two people are listening to me, but I'm in a mind flow. No, that is good, sir. And surely we'll take some time out of your schedule for the ECG class also. And I think you will get our permission to make your YouTube this ECG live also very soon. Yes, sir. Sir, may I know who was that person who has requested ECG? So there are many people who have requested ECG. I'll just tell you the names. First is Bhavisha Mali. Okay. Madhuri Faldu. Burhanwala Ruksar. Okay. Kalaria Bansi, Manisha Baiswal, Mysuria Ranisha, Vinod Makhwana, and Bhumika Chauhan, Lajja Parmar. Okay. So there are a lot of people, actually not one person. So there were a lot of people who have asked you to take this lecture. So maybe next time we'll shortly arrange this with your permission, sir. Sure, sir. We'll schedule it according to the feasibility of yours. Because you are also having a very hectic. Thank you very much for out of your hectic schedule, you have, you know, provided me such platform. So thank you very much, sir. Thank you, sir. And thank you, Dr. Kanika, for being the part of the webinar. Thank you, sir. I'm just switching it off, sir. Thank you. Yes. Thank you, Dr. Kanika, to you too. Thank you.